Good evening, friends. Today we are going to talk on valuation of shares with one particular situation. I'm going to talk. Valuation is a broad topic. It's like a ocean. So I can't cover up all aspects on valuation in one go. So I'm covering something of valuation and something of Microsoft Excel together through this particular lecture. So I'll explain few of the formulas of Microsoft Excel as well as valuation through an example, only live example. So I'm going to talk about valuation on the basis of your earnings and valuation on the basis of liquidation value with reference to a particular company. The name of the company is Maharashtra Scooters Limited. Let me just put my phone on silent. So company that I'm referring to is Maharashtra Scooters Limited. And for that company, I want to talk about valuation. Two aspects of valuation. Valuation on the basis of what are your profits or earnings, and valuation of the company based on liquidation value of a company. Let me give you a background about Maharashtra Scooters. Your parents or grandparents might have bought a scooter called as a Priya scooter or a Chetak. So this company, Maharashtra Scooters, was primarily a joint venture between public sector company of Government of Maharashtra, WMDC, Western Maharashtra Development Corporation, and Bajaj Auto. So Bajaj Group Company and Maharashtra Government Company, they came together way back in 1975 to manufacture the scooters. And over the period of time, they continued the manufacturing. But as you know, the trends changed. The Priya and the Chetak went out of the fashion completely. It was a geared scooter. In case your parents remember, there used to be gears, and like this, you have to put the gear for a scooter. Nowadays, you don't have a geared scooters. At that point of time, Bajaj had pioneered the MAT or this Chetak or other kind of scooters. So you had a gear to the scooter, but that concept of geared scooters went out of the market. So since almost 2006, this company, Maharashtra Scooters, does not do any production of scooters. So name has a scooters, but it doesn't make any scooter. You will not find any scooter. So since then, they have been restricted their manufacturing to some spare parts or some dies or molds at their factory in Satara. And over a period of time, they've done a lot of changes to the way corporate structure is there. So this was primarily a Bajaj Auto and WMDC joint venture. But over a period of time, Bajaj Group ventured into the multiple activities. Initially, Bajaj Group was only in automobiles. But over a period of time, they ventured into the financial services business through the Bajaj Finserv. Bajaj Finserv had a subsidiaries in the form of Bajaj Finance and Bajaj Insurance Companies. They're tied up with the Bajaj Allianz. So over a period of time, Bajaj Group also ventured into different areas in addition to the automobiles. And this company, Maharashtra Scooters, back in those days, had got the shares of these Bajaj Group of companies. Because Bajaj Group, there is a holding company through which the entire Bajaj family owns the shares of their group companies or operating level companies. That company is called as a Bajaj Holdings and Investment Limited. So there is a Bajaj Holding, which is an investment company, and it has got various operating companies like Bajaj Auto, Bajaj Finance, Bajaj Finserv, right? So just like Tata Sons is a investment company for the Tata Group, and through which there are operating companies like Tata Motors, Tata Chemicals, and so on and so forth. So this Maharashtra Scooters got shares of Bajaj Auto initially over a period of time through the diversification process. They got even the shares of Bajaj Finance, Bajaj Finserv, Bajaj Holdings, that is an investment group company.
So these Maharashtra scooters own the shares of these four Bajaj Group companies. Which are these companies? Bajaj Auto, Bajaj Finserv, Bajaj Finance, and Bajaj Holdings. All these four companies are listed on stock exchanges, both Bombay Stock Exchange as well as National Stock Exchange. तो ये जो महाराष्ट्र स्कूटर से उनके पास वो शेयर्स थे अंटिल 2019 शेयर होल्डिंग ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स वाज 27% विथ डब्ल्यूएमडीसी दैट इज महाराष्ट्र गवर्नमेंट कंपनी 24% वाज विद द बजाज होल्डिंग्स एंड इन्वेस्टमेंट लिमिटेड विच इज बजाज ग्रुप कंपनी एंड रिमेनिंग 49% वाज विद पब्लिक एट लार्ज सो 51 वाज विद द प्रमोटर्स हु आर द प्रमोटर्स Promoters were Bajaj Group and WMDC. So WMDC owned 27% and Bajaj Group owned 24%. But WMDC had decided to exit from this company way back in 2003. And they decided to sell their shares to Bajaj. Or rather, the contract between the shareholders, there is a concept of shareholder agreement. Bajaj Group and WMDC, they had a shareholder agreement whereby if any one of them wanted to sell the shares, he will give the offer to another promoter first. So another promoter had a right of first refusal. So WMDC wanted to exit from Maharashtra scooters. So they had to give the offer to Bajaj Auto at that point of time. Later on, right now it is Bajaj Holdings. So they had to give the offer to the Bajaj Holdings saying that, we want to exit from this company. Do you want to buy? Bajaj Group said, yes, we are interested in buying your stake in Maharashtra scooters, but the valuation of the shares should be done by a third party. So they appointed a court-appointed arbitrator. It's a retired judge only. Mr. Sawant was a retired judge who was appointed by both the parties as an arbitrator to do the resolving the dispute on valuation of the shares. So Mr. Sawant had quoted the price per share during those days as 153 rupees per share, which Maharashtra government or WMDC did not agree to. The process went up to almost Supreme Court. And finally, in January 2019, Supreme Court said that WMDC should sell the shares to Bajaj Group at a valuation arrived by Mr. Sawant plus 18% interest on all those years, simple interest. So finally, in July 2019, that is approximately 1.5 year ago, WMDC sold its 27% ownership in Maharashtra scooters to Bajaj Group. Bajaj Group paid the amount along with the interest. So Bajaj Group now owns 51% of Maharashtra scooters and remaining 49% is owned by public at large, within which there are some insurance companies, there are some minor stake held by mutual fund, there is some stake owned by Motilal Oswal and Ramdev Agarwal. Those are the promoters of Motilal Oswal Financial Services. So like this, the variety of investors are there for remaining 49%. So this was a background of Maharashtra scooters. It does not have any operating level business of a serious nature. It has a factory in Satara. They own about 70 acres of land in Satara. But as such, there is no great manufacturing being done at a Satara. In the Pune, whatever land that they had is now gone to the Bajaj Auto primarily. So they own some land in the Pune, but it's not significant because it is gone to the Bajaj Auto. And in lieu of that, they got the shares way back. So today, almost 90% of their revenue comes from investment income. So Maharashtra Scooters owns shares of Bajaj Auto, Bajaj Finserv, Bajaj Finance, Bajaj Holdings. And this Bajaj Holdings itself is a holding company of Maharashtra Scooters. Remember, in a foundation law, I told you, a subsidiary company cannot buy shares of holding company. Subsidiary company cannot be a shareholder of a holding company. It can't buy the shares of holding company. I hope you people remember, right? So subsidiary company cannot buy the shares of holding company. Holding company of Maharashtra Scooters is Bajaj Holdings. Kyun?
क्योंकि बजाज होल्डिंग ने वो 27% जो स्टेक था वो खरीद लिया, पहले उनके पास 24% ऑलरेडी था. सो नाउ बजाज होल्डिंग्स ओन्स 51% ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. सो महाराष्ट्र स्कूटर्स इज अ सब्सिडियरी ऑफ बजाज होल्डिंग्स, बट अ सब्सिडियरी कंपनी ऑलरेडी ओन द शेयर्स ऑफ होल्डिंग कंपनी बिफोर इट बिकेम सब्सिडियरी, बिफोर इट बिकेम सब्सिडियरी. तो महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास ऑलरेडी कुछ शेयर्स थे किसके, बजाज होल्डिंग्स के, तो वो शेयर्स वैसे ही रहे हैं अब तक. दो शेयर्स आर एज इट इज, यू कांट होल्डिंग सब्सिडियरी कंपनी कैनॉट पार्टिसिपेट इन एनुअल जनरल मीटिंग ऑफ अ होल्डिंग कंपनी, बट सब्सिडियरी कंपनी कैन रिसीव द डिविडेंड ऑन दैट. फाइनेंशियल राइट्स आर नॉट अफेक्टेड बट यू कैनॉट वोट. तो टूडे देयर इज अ बजाज होल्डिंग्स which owns various Bajaj Group companies, which also owns Maharashtra Scooters, but Maharashtra Scooters also has some ownership of Bajaj Holding. This is technically known as cross-holding. I hope you understood the word, cross-holding. Subsidiary owns shares of holding company. Obviously, holding company owns shares of subsidiary company. So today, what is the main source of income for Maharashtra Scooters? Public. What will be the main source of income for the Maharashtra scooters? Manufacturing activity तो उनका कुछ ज्यादा चलता नहीं है. बोलो, what is the main source of income? Main source of income for them is a dividend that they receive or investment returns. So Maharashtra scooters today is a investment company. It is a core investment company as per the RBI rules. So Maharashtra Scooters receives a dividend from Bajaj Auto, Bajaj Finserv, Bajaj Finance, plus it has some debentures, right? So primarily they own revenue. See, bacha bolta capital appreciation. Please remember, capital appreciation cannot be credited to profit and loss account. I hope you know. It is unrealized income. It is unrealized income. So realized income for Maharashtra Scooters is dividend that they receive from these companies. Is an interest on debentures that they own of the Bajaj Finance, some debentures that they have, and some mutual funds, debt-oriented mutual funds they have. So primarily, P&L account of Maharashtra Scooters is credited by investment returns, interest and dividend. Operations, jo tools, jigs, wagera jo manufacture karte hai na, usse koi jyada profit nahi ho raha, net basis pe wahan pe loss hi hai. So net basis pe, from your manufacturing operations, there is no profit. But from investment returns, yes, there is a profit. Huh, whatever is a capital appreciation, I repeat, you cannot credit to profit and loss account. But this company has chosen to follow Ind AS, Indian Accounting Standards. So under Ind AS, capital appreciation can be credited to a part of P&L called as other comprehensive income. Once you in intermediate, you don't have Ind AS, but once you start learning Ind AS, you will understand there is something called as a fair valuation in the balance sheet. But that fair valuation happens through P&L and fair valuation through other comprehensive income, FVPL and FVOCI, fair value through P&L, fair value through other comprehensive income. So on 1st April 2017, this company has chosen to follow Ind AS, or it was required to follow Indian accounting standards, due to which the financial statements show these investments at their market value or at their fair value. Investments are shown at a market value. What we learned in Group 1 accounts is accounting standard 13. We did not learn Ind AS. I repeat. So they are following Ind AS, due to which the investments are shown at a market value in the balance sheet, but whatever is a appreciation or decline is not credited or debited to P&L. Ek part hota hai called as OCI, other comprehensive income. To wo other comprehensive income ko wo credit kar lete hai ya debit kar lete hai. Agar profit hai to other comprehensive income badhta hai, loss hai to other comprehensive income kam hota hai capital appreciation ke liye. To I hope everyone is clear. To mera objective kya hai aaj ka? You people are going to go mad when I'm going to show you some calculations. Ye patience wala game hai. Jo bhi main explain karna wala, you are going to go mad. Literally mad. I'm giving a standard disclaimer before I begin my Excel calculations and the working.
I have already invested in Maharashtra Scooters earlier in the month of October 2020. Further, I invested day before yesterday also. So I have a vested interest in Maharashtra Scooters, but I'm trying to tell you the logic which I applied. I can be horribly wrong also. I can be wrong. I'm willing to accept my blunders in the life, but I'm trying to explain you the logical process through which I took the decision to put the money. So please listen very carefully while explaining this process. I'm going to use certain Excel functions so as to do the calculations. You'll go mad for it. So we'll require a time of 1 hour. Jin logo ke paas patience hai, wohi log ruke. Baki log khana khane ke liye ja sakte hai ghar pe ya time pass kar sakte hai. So let me share my entire screen. So I don't, even if I fluctuate from an application to application, there won't be problem. So about 169 people have uploaded the answers so far for the test. Let it be. So yeah, mera Google Chrome hai. I hope everyone is able to see. You can give a non-verbal feedback. So are you are able to see the Google Chrome? Thank you. Okay. So here we go. I'll go to the Maharashtra Scooters website. So Maharashtra Scooters, it's a very typical old website. I go to annual report. I see the annual report for the year ended 2019-20. Waha pe baki sab time pass information hai, legal required information hai. I'm more interested in their balance sheet. So our financial statements are on page number 53. So let me jump to page 53 directly. Just a second. Unke kuch initial pages alag the. So let me come down here. This is the balance sheet. I hope everyone is able to see balance sheet. Let me zoom it. Yes. So this is a balance sheet. If you see, this balance sheet is as per Schedule 3, Division 2. Division 1 is accounting standard. Division 2 is Ind AS. So format is slightly different from what you are going to learn at intermediate level. CA final, you will learn this, but it is not dramatically different. So if you see non-current assets, property, plant and equipment, which is their machinery, rupees, lakhs it is. So it is 15 crore rupees. Then they have financial assets. This is the one which I'm talking about. Financial assets, investments. They're showing investments in note number 3. This is 7979 crore rupees. 7979 crore rupees. If you see 31st March 2019, these investments were 11,521 crore. Aage ke do zeros ignore kar lo. Rupees lakhs hai. So 11,000 crore se 7,979 crore ho gaya. Bachcha bolta hai, sir, are these investments sold? Value has come down. It is not investment sold during the year. It is a market value has come down. They are showing the investment in the balance sheet at market value / fair value. Is this clear to you, public? Because they are applying Ind AS. They are showing the assets liability, assets in the balance sheet at a fair value. So jo bhi difference hai, that goes not to the P&L, directly to the reserves. Reserves ke andar ek reserve rehta hai, FVOCI, fair value through other comprehensive income. To ye jo bhi decline hai, 11,521 crore se leke 7,979 is gone to that particular OCI account. Investment ke unke alag alag types bhi hai. So under Ind AS, investments are classified into 3 parts. Number 1, investments that are shown at a cost in the books of accounts. It is technically called as amortized cost. You learn in the CA final only. Investments which are valued at a fair value through P&L. Investments which are shown at a fair value through OCI, other comprehensive income. Aapke language mein agar simple baat karo na, revaluation reserve. Yaad karo, foundation mein revaluation reserve seekhe the ke nahi seekhe the? Fixed assets ko revalue karna hai upward. Kya entry pass karte the bachcho tum log? Fixed asset account debit to revaluation reserve. So aisa hi hai, investment account debit to fair value through other comprehensive income account. Kya hai, apna thoda sa fancy words use karne ka, just to show off that you know something. That's Ind AS. Basic concept is, I will show the values at market value. Ye cost nahi hai investments ka. Cost dhoondne ke liye alag tarika hai, bolta hu.
सो ये ऐसा बैलेंस शीट है, नोट नंबर 3 जाके देखना है। करंट असेट्स है, करंट असेट्स में भी उनके पास कुछ फाइनेंशियल असेट्स है, इन्वेस्टमेंट्स है, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट ऑफ अबाउट 100 करोड़ रुपीज। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स आर देयर, देयर आर सम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। 3A इज लॉन्ग टर्म, 3B इज शॉर्ट टर्म, दैट्स ओके। सो आई विल गो डाउन टू द लायबिलिटी साइड। इफ यू सी द लायबिलिटी साइड, देयर इज अदर इक्विटी। अदर इक्विटी इज नोट नंबर 12। ये अदर इक्विटी मतलब रिजर्व्स एंड सरप्लस। उसके अंदर एक रिजर्व रहता है, रिवैल्यूएशन रिजर्व। लेकिन रिवैल्यूएशन रिजर्व को हम क्या बोल रहे इधर, ओसीआई। ओसीआई समझा क्या तुमको, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। आई होप यू अंडरस्टूड। सो लेट मी गो डाउन टू द शेड्यूल नंबर 3। सो ये स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन इक्विटी होता है, उसका अंदर अदर इक्विटी होता है। इफ यू सी दिस अदर इक्विटी, नोट नंबर 12 में भी मिलता है या स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन इक्विटी में भी मिलता है। इफ यू सी स्टेटमेंट ऑफ चेंजेस इन इक्विटी, उसके अंदर अदर इक्विटी है, उसके अंदर रिजर्व्स एंड सरप्लस है और अदर रिजर्व्स है। अदर रिजर्व्स में देखो एफवीओसीआई। एफवीओसीआई का मतलब क्या है बच्चों, फेयर वैल्यू थ्रू अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। सो दे आर सेइंग ओपनिंग बैलेंस उनका 7,880 करोड़ था, दैट इज अप्रिसिएशन इन द वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट, दैट इज अप्रिसिएशन इन द वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट। अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम फ�or दैट ईयर, दिस इज 18-19, उस साल में अप्रिसिएशन हुआ था 3,000 करोड़ का। अबे साला, 3,000 करोड़ का अप्रिसिएशन हुआ था उस साल में। तो आपका क्लोजिंग बैलेंस था 7,880 करोड़ प्लस 3,000 करोड़, 10,951 करोड़ वाज अ बैलेंस ऑन 31 मार्च 2019। लेकिन ईयर एंडेड 31 मार्च 2020 को लग गई। क्यों लग गई रे, कोरोना आया था। तो मार्च 2020 में शेयर के प्राइसेस जो थे वो गिर गए। महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास क्या है, तुम्हारे पास क्या है, मम्मा है नहीं बोलने का, इधर क्या बोलने का, महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास क्या है, बजाज ऑटो है, बजाज फिंसर है, बजाज अलियंस है, ये स्टॉक्स है उनके पास। आई होप यू अंडरस्टूड। सो उनके पास जो है बजाज के शेयर्स है, उनकी शेयर्स की लगी थी। तो 3,177 करोड़ निगेटिव है, निगेटिव मतलब अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम निगेटिव है, लॉस हुआ शेयर्स के मार्क। इट इज नॉट अ रियलाइज लॉस, इट इज अनरियलाइज लॉस, दैट इज वाई इट इज टेकन टू ओसीआई, अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। तो आपका क्लोजिंग बैलेंस 31 मार्च 2020 को, उस टाइम का बैलेंस शीट है ये, तो वो था बैलेंस 7,737 करोड़ रुपीज, ठीक है, 7,773 करोड़ रुपीज, ठीक है। अब मैं इंपॉर्टेंट शेड्यूल पे आता हूं। बाकी उनका कुछ इतना मटेरियल नहीं है, बाकी के एक्टिविटीज आर नॉट मटेरियल, ऑलमोस्ट मटेरियल एक्टिविटीज दिस। And I'll come down now. Investments are not valued at cost. They are valuing investment. ये आ गया आपका property, plant, equipment. ऐसा कुछ major land नहीं है. Whatever land that they have got is in Satara, 70 acres. Yes, उसका market value अच्छा है, but that is nothing in front of the market value of investment. So land and building they are valuing still at a cost. So that's why they are showing land at 2,000 rupees, 0.02 lakhs. 0.02 lakhs मतलब 2,000 रुपए में land उन्होंने 1970s में खरीदा होगा या government ने दिया होगा. So it is absolutely irrelevant, right? So as simple as that. Land and building आ गया आपका, ये आ गया, खत्म। अभी ये investment का शुरू, ये खतरनाक है बच्चों। Are you ready to go mad? Yes, thank you. अब देखना उनके पास क्या है, non-current investment quoted 67 lakh shares of Bajaj Auto, 1,89,74,660 shares of Bajaj Finance, of rupees 2 each is the face value, that's shown, 37 lakh shares of Bajaj Finserv, 33,87,000 shares of Bajaj Holdings and Investment Limited, which is a holding company of this company also. So they are owning the shares of holding company. So uska fair value 31st March pe tha 7,894 crore, 7,894 crore rupees का फेयर मार्केट वैल्यू था 31 मार्च 2020 को। उस टाइम पे कोरोना ने बजाई थी, किसकी बजाई थी, सब कंपनीज की बजाई थी रे। तो बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, बजाज फिंसर, सब कंपनीज की लगी पड़ी थी। दैट्स वाई ऑब्वियसली इनके पास जो फेयर वैल्यू था वो भी कम था। बट अभी मार्केट रिकवर हो गया, इनके पास ये शेयर्स बहुत सालों से है। You can go back and you can see the annual reports of the previous years also here. You will find the same number of shares in the annual reports of the earlier years. So let us say me 15-16 khol leta ho, for example. 2015-16 khulta ho, jab inke paas Ind AS nahi tha.
41st annual report. Ek second. So us time pe WMDC tha. Balance sheet is on page number 38. Notes to accounts are page number 42. So let me jump to that investment schedule of that year only directly. So investment dekho. Investment number, investment schedule ye hai 2016 ka. 2016 bachcho dikh raha hai kya 2016? Let me zoom it little more. 2016 if you see 31st March 2016, so number of shares Bajaj Finance ke 1 crore 89 lakh. No, Bajaj Finance is 1897466. ab bolenge sir abhi to badh gaye sir, abhi wo inhone split kiya hai. Bajaj Finance ka us time pe jo face value tha wo 10 rupaye ka tha. Now the face value that Bajaj Finance has got is 2 rupees. So number of shares now has gone up because Bajaj Finance ne split and bonus kiya hai. That is why number of shares have gone up. It is gone up by 10 times badh gaya. Us time pe face value 10 rupaya tha. Abhi face value kya hai Bajaj Finance ka 2 rupaye. Bajaj Auto dekho. Bajaj Auto mein koi change nahi hai. 67,74,072. Bajaj Finserv dekho. Bajaj Finserv 37,25,740. Then Bajaj Holdings 33,87. Bajaj Finance ne split and bonus kiya tha, to uski wajah se kiya hai. Bachcha bolta hai, looks like Infosys. It is not like Infosys. Please shut your mouth, Saad Sheikh. This is something different. Do you don't know? Just shut your mouth and listen. So looks like Infosys bolta hai. Ye kuch to alag hai yaar. Ye same assignment mein kyun batayega tumko? So suno. तो बजाज फाइनेंस का वो नंबर ऑफ शेयर्स बड़ा है बेसिकली बिकॉज ऑफ स्प्लिट. उन्होंने कोई परचेस नहीं किया. तो सालों से इनके पास, ये 2019-20 का एनुअल रिपोर्ट है, सालों से उनके पास उतने ही नंबर ऑफ शेयर्स है. सो दे आर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स राइट. नाउ लेट मी ओपन अप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल. मैंने यहां पर, आई होप यू आर एबल टू सी एक्सेल शीट नाउ. एक्सेल शीट, अरे कमीनो कुत्तो, अरे जरा वर्बल फीडबैक तो दे दो, समझेगा तुमको, दिख रहा है कि नहीं? हाँ दिख रहा है अभी. मतलब रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहे तुम लोग, क्या मरे हुए लोग है तुम? मनमोहन सिंह मोड पे है क्या तुम लोग आज? सो ये नंबर ऑफ शेयर्स है दैट दिस कंपनी ओन्स. सो 31st मार्च 20, मैंने 2016 से लिया, 31st मार्च 16 से. So number of shares that they own is more or less similar. Bajaj Finance ke shares jo hai wo thode split ki wajah se badh gaye. We can find out. So 31st March 20, aaj bhi utne hi shares hai unhone. 31st March 2020 ke baad wo shares beche nahi hai unhone. Wo nahi beche hai unhone. They are not sold it. I will show you. Now what is my job? My job is, I want to find out what is the value of these shares. Imagine karo ye Maharashtra Scooters company band hoti hai. Maharashtra Scooters ka asset hai ki nahi hai ye? Someone can unmute. Hey, Grisha, are you there? Can you raise your hand? Grisha? You are having good audio. Anyone with a good audio can raise a hand. Vivek Garg. Hello, sir. Garg. Am I audible? Yes. So, Mr. Garg. Yes, sir. What are these? Shares of Bajaj Auto, Bajaj Finance. Your audio is really bad. Can you speak again? Shares of Bajaj Auto, Bajaj Finance, Bajaj Finserv and Bajaj Holdings. Correct. These are number of shares of these companies which are owned by Maharashtra Scooters. So, bachcho, imagine karo Maharashtra Scooters ka winding up ho gaya. Imagine karo. That is what I am referring as liquidation value. इमेजिन करो महाराष्ट्र स्कूटर्स वाइंड अप हो गया. यस सर. तो वाइंड अप हो गया तो क्या होगा रे? असेट्स तुम बेच दोगे मार्केट में. यस सर. असेट बेच के जो पैसा आएगा उसमें से आप लायबिलिटीज पे करोगे. यस सर. और बाकी का पैसा किसको दोगे? इन्वेस्टर, शेयर होल्डर. शेयर होल्डर्स को दोगे, करेक्ट. तो लेट अस अज्यूम ये महाराष्ट्र स्कूटर्स की कंपनी वाइंड अप हो गई. वाइंड अप, वाइंड अप नहीं हुई है, अज्यूम फॉर द सेकंड. दैट इज व्हाट आई एम कॉलिंग एज अ लिक्विडेशन वैल्यू. इनके पास बाकी का जो वैल्यू है उसमें से लेट्स अज्यूम बाकी के जो उनके पास डिबेंचर्स है कुछ और बाकी प्लांट प्रॉपर्टी है, वो मटेरियल अमाउंट नहीं है इन कंपैरिजन टू दिस अमाउंट. और उसमें से चलो अज्यूम करो बाकी का लायबिलिटी वगैरह चला गया, ठीक है.
आज ये कंपनी वाइंड अप हो गई, तो व्हाट आई नीड टू डू, प्राइस पर शेयर, प्राइस पर, ओके मैं यहाँ पर अलग शीट ओपन करता हूँ। अब देखो मेरे पास ये डेटा जो है ना ये कॉलम के स्ट्रक्चर में है, I have the data in a column structure। अभी मैं एक्सेल का पहला सिखाता हूँ। I want to convert this data from the column into row। कॉलम से मेरे को रो में कन्वर्ट करना है डेटा। मैं शीट टू पे मेरे को यही डेटा कंपनी एंड नंबर ऑफ शेयर्स जो है मुझे ऐसे रो में चाहिए, कंपनी लाइक दिस एंड नंबर ऑफ शेयर्स लाइक दिस, रो में चाहिए मुझे, राइट right? तो मैं कर सकता हूँ। देखो कैसे, दो तरीके है, ठीक से सुन लेना बच्चों, खतरनाक फॉर्मूला है कि मैं ऐसे कॉपी किया, ऐसे मैंने सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी किया मैंने, आई गो टू शीट नंबर टू और यहां पे जाके पेस्ट, ये जो पेस्ट के फंक्शन है इधर एक एक्स्ट्रा, यू कैन क्लिक ऑन डाउन एंड पेस्ट स्पेशल रहता है, पेस्ट स्पेशल में यहाँ पे एक एट द बॉटम देयर इज अ ट्रांसपोज, ट्रांसपोज तुमने मैट्रिसेस चैप्टर में सीखा होगा, ट्रांसपोज इज कन्वर्टिंग रो इनटू कॉलम और कॉलम इनटू रो। यस सर। तो मैं बोलता हूँ ट्रांसपोज कर लो, देखो ट्रांसपोज हो गया, मैजिक हो गया कि नहीं हो गया? हाँ सर। हाँ ये ट्रांसपोज हो गया, लेकिन प्रॉब्लम क्या है इस ट्रांसपोज में, देयर इज अ ह्यूज प्रॉब्लम इन दिस। अगर मैं यहां पर कुछ वैल्यू चेंज करता हूं, लेट्स से ये बजाज ऑटो के शेयर्स मैंने 25 ही कर दिए, 25 कर दिए मैंने, शीट टू पे वो 25 नहीं हुआ, शीट टू पे उतना ही रहा, बिकॉज दैट टू व्हेन यू डू अ ट्रांसपोज लिंक नहीं एस्टेब्लिश हुआ। मैंने कंट्रोल जेड कर दिया, मैंने अंडू कर दिया उसको, अंडू समझता होगा तुमको, तो लिंक नहीं एस्टेब्लिश हुआ। नाउ इफ आई वांट अ लिंक, तो देखो क्या करने का, मैंने डिलीट किया, आई वांट अ लिंकिंग, क्या चाहिए मुझे, लिंकिंग, लिंकिंग चाहिए। तो देखो अभी क्या करेंगे, ये क्या है, ये आपका ऐसा स्ट्रक्चर है, इसको मुझे कन्वर्ट करना है, ट्रांसपोज करना है। सो व्हाट आई डू इज, कितने रोज है यहां पर, दिस आर फोर कंपनीज एंड टाइटल रो, फाइव रोज एंड टू कॉलम्स, तो फाइव रोज विल बी कन्वर्टेड इन टू कॉलम्स, राइट। देखो अभी यहाँ पे मैं पांच कॉलम सिलेक्ट किए, मैंने पांच कॉलम सिलेक्ट किए और दो रो सिलेक्ट किए मैंने, आई सिलेक्ट इट लाइक दिस एंड देन आई टाइप इज इक्वल टू ट्रांसपोज, देयर इज अ फंक्शन कॉल्ड एज इज इक्वल टू ट्रांसपोज, सो आई गो टू इज इक्वल टू ट्रांसपोज एंड देन इट सेज शो मी द एरे, एरे इज दैट पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, रो बाय कॉलम स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज एरे, सो आई गो टू दैट पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, आई सिलेक्ट दैट पर्टिकुलर स्ट्रक्चर एरे हियर, this array, ये मैंने select किया, I close the bracket, but after you close the bracket, you should not hit enter, you should hit control shift and enter button together, control shift and enter button together, so when I hit control shift enter button together, if you see, there is a curly bracket that has come up in a formula bar, can you see this? Yes sir. Now, if you see, there is a formula written everywhere. Data भी आ गया। अब देखो मैं यहाँ पे बजाज ऑटो को जाके 25 कर लेता हूँ इधर, 25, 25. If I do 25, यहाँ पे भी 25 हो गया। Yes, हो गया। So the earlier one was without linking, and now it is with linking. So now I have got the date 31st March 2020. Number of shares is what I got here. Now I want price per share as on today. Price per share. Kiska price chahiye mujhe? I want price per share of these investee companies. Maharashtra Scooters is an investor. These companies are investee. To ye investee companies ka price kya hai? Price per share on 28th February 2021. तो ये हर एक कंपनी का हम प्राइस अभी गूगल पे जाके ले लेंगे, या यू कैन गो टू द बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, गूगल डज इट फास्ट, सो आई जस्ट सर्च बजाज ऑटो शेयर प्राइस, बजाज ऑटो शेयर प्राइस। तो मैंने आपको पहले एक्सेल का एक फंक्शन सिखाया, ट्रांसपोज। या आई होप यू आर एबल टू गेट माई वीडियो क्लियरली, और वो कुछ फ्लक्चुएट हो रहा है? No, sir, everything is okay. Okay. So, बजाज ऑटो का शेयर प्राइस है 3783.9, मैं 3784 लेता हूं। You are going to go mad now. 3784 is a price per share of Bajaj Auto. Now I change it to Bajaj Finance.
बजाज फाइनेंस का शेयर प्राइस इज 5243 5243 ये नंबर ऑफ शेयर्स है. नाउ आई गो टू बजाज फिनसर. बजाज फिनसर इज 9640. ऑल आर लिस्टेड कंपनीज. ये प्राइस पर शेयर है, राउंड ऑफ करके लिख रहा हूं, नहीं तो बच्चा कोई चिल्लाएगा सर राउंडिंग ऑफ किया तुमने. बजाज होल्डिंग्स 3585. So, what I'm doing is total market value, not of that respective company, total value of your investment, total market value of investment is this multiplied by this. अब ऐसा ये बहुत ज्यादा आ गया ना, रुपीस क्रोर्स में करते हैं. I'll do divide by crores, divided by 1 crore. तो राउंडिंग ऑफ खत्म हो गया, ये मैं यहां पर उसको खत्म कर दिया. 2563 crores इसको मैंने ये किया, दिस इज इन क्रोर्स. समझा कह रहे? अरे गर्ग काय को, तेरे को अनम्यूट क्यों किया तेरे को? समझा सर, समझा सर, समझा सर. हाँ, सो ये टोटल आया क्या? ये टोटल, अरे गार कमीने ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑफ बजाज महाराष्ट्र. हाँ, महाराष्ट्र स्कूटर्स की पास जो इन्वेस्टमेंट है उसकी आज की वैल्यू 17,318 करोड़ रुपया है, जो 31 मार्च 20 को बहुत कम थी, क्योंकि 31 मार्च 20 का एनुअल रिपोर्ट अगर देखो, दिस इज नॉट एनुअल रिपोर्ट ऑफ 31 मार्च. इफ आई लुक एट द एनुअल रिपोर्ट ऑफ 31 मार्च 2020, लेट मी गो बैक देयर. तो मैं उनके बैलेंस शीट में इक्विटी शेयर्स का सिर्फ वैल्यू देखू तो 31 मार्च 20 को वैल्यू बहुत कम था. जस्ट अ सेकंड, लेट मी कम डाउन टू दैट नोट नंबर 3. नोट नंबर 3, यस इट हैज कम अप. कैन यू सी दिस मिस्टर गग? यस सर. कितना वैल्यू था 31 मार्च 2020 को? 7,894. Correct. 7,894. So this is total market value of investment in crores as on today. Jo total value of investment on 31st March 20. Wo upar ke jo the ye number of shares the? Yes, sir. So 7,894 tha na? Haan, sir. 7,894. तो मतलब साला तुम्हारा इन्वेस्टमेंट जो है उसकी वैल्यू बहुत सारी बढ़ गई है. तुम्हारा इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ गई है. सो व्हाट इज अप्रिसिएशन ड्यूरिंग द ईयर दिस माइनस दिस डिवाइडेड बाय ओपनिंग अमाउंट. सो फ्रॉम 31st मार्च 20 टू नाउ ऑलमोस्ट 119% इज अ जंप इन मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. महाराष्ट्र स्कूटर्स की जो मार्केट वैल्यू है, महाराष्ट्र स्कूटर के इन्वेस्टमेंट की जो मार्केट वैल्यू है, वो उसमें जंप कितना हुआ है? 119%. हाँ. नाउ लेट मी गेट अ महाराष्ट्र स्कूटर्स का शेयर प्राइस. आई गो बैक टू द गूगल. आई से महाराष्ट्र स्कूटर्स शेयर प्राइस. महाराष्ट्र स्कूटर्स शेयर प्राइस लास्ट वन ईयर. हाँ करेक्ट. तो 31 मार्च 2020 लेता हूं यहां पर. देखो यहां पर आएगा 31 मार्च कितना है रे? 2050. सो एम ए एच एस ई स्कूटर्स ऑन 31st मार्च 2020 वाज 2050 रुपीज. है ना? हाँ सर. महाराष्ट्र स्कूटर्स ऑन 28 Feb 2021 अप्रोक्सीमेटली 9 months afterwards. टुडे द प्राइस इज 3665. तो अगर मैं यहां पर भी वो फॉर्मूला लगाता हूं, सेम चेंज इन द प्राइस ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. सो इट इज फॉर्मूला इज लेट मी अप्लाई दिस 3665 माइनस 2050 डिवाइडेड बाय 2050 78%. ओ माय गॉड,
what did you observe? The value of your asset has gone up by about 119%, but bloody my share price has not gone up by that much percentage. My share price has gone up by just about 79%. So it's lagging by almost 30%. 30 odd percentage it is lagging. Did you get it? Yes, sir. So Maharashtra scooters, abhi aur tum pagal hone wala hai, 2 minute ruko. So this Maharashtra scooters, jiski investment ki value kitni hai? 7894. अरे कमीने, आज की तारीख में 17318. This is on 28 Feb 2021. माथी खाता है तू. So this is, now listen to this very carefully. I'll go back to the annual report of this and let us find out the total number of shares from annual report. Listen up to that. So just a second, it's taking time to scroll up. I'll have to find the total number of shares of Maharashtra scooters in the share capital. Are scrolling up ko kyun time le raha aaj? Just a second, this PDF is not scrolling up properly. It's around 11 crore shares that I know, but exact number is what I want. And this PDF is stuck. Let me download this PDF. Then it should work properly. It's already there. I already downloaded it. Just a second. क्या हो रहा है कल नहीं कंप्यूटर थोड़ा सा जस्ट सेक आईसीआई आंसर कॉपीज में सेव हो गया वो एन्युअल रिपोर्ट जस्ट सेक थोड़ा सा वो स्लो पीसी हैज गॉट स्लो लेट मी क्लोज द अदर एप्लीकेशंस इट्स ओनली टेलीग्राम विच इज रनिंग ओके सो आई गो टू द शेयर कैपिटल शेड्यूल of this company so as to find a total number of shares. It is around 11 crores, that number I know very clearly, but still it's always better to take it up from the actual numbers. So this is statement of cash flows. I need to see the working note for share capital. 989 page number, tax expense. No. There's 11 or 12 number note that they had given about shares and share capital. ये यहाँ पर आ गया other equity के पहले 11 number correct. I was right. Now this is share capital of the company, number of shares. देखो what are issued number of shares, this is a number. I copy this number. Are you ready to go mad public? Yes sir. देख अभी इसको copy paste कर लेता मैं यहाँ पर paste कर लिया मैंने. What are these total number of shares? Total number of shares of let me just Maharashtra scooters. This is what 1,14,28,000 shares. 11 crore was capital multiplied by 10 rupees karke capital aata 11.5 crore 11.42 crores is a capital multiplied by 10 rupees. Garg kuch samjha tere ko kuch kya hone wala hai? Are garg book value nikaloge sir? Useless book value nahi market cap nikalunga main. So I will find market capitalization of Maharashtra scooters on 28 Feb 2021. ये number of shares है तुम्हारे multiplied by share का price market में जो चल रहा है 3665. Yes sir. Divided by 1 crore कर लेता हूँ. You are going to go mad. Mad. 1 crore. कितना है रे 4188 crores. कितने लोगों को समझा है क्या हुआ है? गर्ग तेरे को समझा है क्या हुआ है?
There is some magic that has happened. How many of you are understood? Value of investment is way more than market capitalization. Correct. साला ये महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास इन्वेस्टमेंट्स जो है उनके बैलेंस शीट में पड़े हुए है इन्वेस्टमेंट, ये इन्वेस्टमेंट है महाराष्ट्र स्कूटर्स के, उन इन्वेस्टमेंट की आज की तारीख में जो मार्केट वैल्यू अगर मैं लेता हूं तो वो 17,000 crore है, fucking 17,000 crores, but this company is valued by market at only 4,189 crores. Yes, sir. Can you see? तुम्हारे पास असेट है कितने करोड़ का? 17,000. 17,000 crore का, और तुम्हारे कंपनी का मार्केट का वैल्यू 4,000 crore. मतलब मेरे पास असेट है बैलेंस शीट पे 17,000 crore का, लेकिन मेरा मार्केट वैल्यू बहुत कम है. क्यों? There are no liabilities. If you see the balance sheet of Maharashtra Scooters, there are no substantial liabilities. Let me bring you to the balance sheet of Maharashtra Scooters. यार ये स्क्रॉलिंग आज क्या हो गया मेरे पीसी को मालूम नहीं, साला थिंकपैड आज खराब. इट इज फैन उसका कंसिस्टेंटली चालू है. आई डोंट नो व्हाई व्हाट हैज हैपेंड, अदरवाइज इट नॉर्मली स्क्रॉल्स परफेक्टली. या मैं सुबह से यूज कर रहा हूं इसकी वजह से वो बोल रहा होगा सर ब्रेक चाहिए मेरे को, ऐसा बोल रहा होगा. देखो ये बैलेंस शीट है. किसका बैलेंस शीट है ये? महाराष्ट्र स्कूटर्स. इसके बैलेंस शीट पे तुम मेजर असेट देखोगे तो क्या है? इन्वेस्टमेंट ही है. ये डेफर्ड टैक्स असेट, दैट इज नॉट कैश फ्लो, दैट इज टाइम पास. और वो है 30 crore का. उसका बैलेंस शीट में टोटल असेट्स जो है लॉन्ग टर्म असेट्स एंड करंट असेट्स अगर मिला के सबके सब असेट देखोगे तो 8,222 crore थे उस टाइम पे 31 मार्च 2020 पे. उसमें से 8,200 crore में से 90% इज इन्वेस्टमेंट ओनली. और लाइबिलिटी साइड देखोगे तो कोई लाइबिलिटी नहीं है इसका. तुम बोलोगे इसके पास बहुत सारे लाइबिलिटीज हो गए. देखो करंट लाइबिलिटी कितना है, 12 करोड़ का करंट लाइबिलिटी है सिर्फ, 12 crores 31 मार्च 20 का है. आज का भी दिखाता हूं, आज का भी मेजर डिफरेंस नहीं है. नॉन करंट लाइबिलिटीज कितने है? 2 crore rupees है. मतलब सब लाइबिलिटी मिला के भी 12 + 2 = 13 crore है. 13 crore के लिए बाकी के असेट्स भी है. मतलब साला ये कंपनी के पास 17,000 crore की असेट्स है, लेकिन इस कंपनी की मार्केट वैल्यू सिर्फ 4,190 crore है. दिस इज अ वैल्यूएशन एनोमली. क्यों? ये जो 17,000 crore है ना, दिस इज द वैल्यू आई एम कैलकुलेटिंग अज्यूमिंग कंपनी गोज फॉर लिक्विडेशन. अरे गर्ग साले तेरे को. यस सर. 17,000 crore इज अ मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. Yes, assuming sir. It is going for liquidation. So this is a liquidation value of a company. But the market is valuing the company at a very lower level. Kyun malum hai? Market mein either logon ko samjha nahi hai ya market is valuing this on going concern basis. Valuation on basis of earnings. So company ka, on basis of earnings. तो कंपनी का जो अर्निंग्स है, प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से मार्केट उसके ऊपर वैल्यू प्लेस कर रहा है. अगर कंपनी का प्रॉफिट देखूं मैं, यहाँ पे देखो पीएनएल है, ये पीएनएल आएगा 2020 का पीएनएल है. क्यों साले कंप्यूटर? हाँ, 2020 का इनकम देखोगे 213 crore इनकम है. एक्सपेंसेस अगर देखोगे तो 22 crore के एक्सपेंसेस है. प्रॉफिट ऑफ वन ईयर इज 191 crore rupees बिफोर टैक्स. आफ्टर टैक्स प्रॉफिट इज 180 crores. तो मार्केट क्या कर रहा है? मार्केट ऐसा ले रहा है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पर एनम. अगर मैं अज्यूम करता हूं 180 crore कंटिन्यू रहेगा क्रॉस में, सब कुछ मैं सब कुछ क्रॉस में कर रहा हूं. एंड मार्केट इज वैल्यूइंग द कंपनी एट 4,200 crore. तो मार्केट में पी रेशो अगर निकालू मैं इसका, पीई रेशो हिस्टोरिकल पी रेशो है टेकिंग 31st March 2020's अर्निंग्स. सो प्राइस इज approximately 23 times of earnings. So market kya kar raha hai? Market is doing the valuation of Maharashtra Scooters on the basis of earnings. Earnings, correct. Isko hum bolte hai valuation on going concern basis, assuming the business will go on forever. Yes. Here it is. Go and watch in that particular library. Didi knows the password. Right? And do not disturb me now. Okay? Close the door and go to your room. Okay?
So, sorry for that disturbance, couldn't avoid it. So, look at this. क्या समझ में आया तुमको बच्चों? गर्ग जी, मार्केट इज वैल्यूइंग महाराष्ट्र स्कूटर्स ऑन द बेसिस ऑफ प्रॉफिट इट इज अर्निंग राइट नाउ. करेक्ट। मार्केट उसके बैलेंस शीट को देख ही नहीं रहा है। मार्केट बोलता है साला तुम कितना कमा रहे हैं साल में, 180 190 करोड़ तुम कमा रहे हैं, तुम्हारी वैल्यू क्या है, भाड़ में जाए। मेरे लॉजिक के हिसाब से वो भाड़ में जाए बोलना यहाँ पे थोड़ा गलत है। क्यों? किसी ना किसी दिन, आज नहीं, किसी ना किसी दिन अगर ये महाराष्ट्र स्कूटर्स बोलती है कि हम ये सब इन्वेस्टमेंट बेच देंगे, इन्वेस्टमेंट जब बेच देंगे तब ये जो प्रॉफिट, इनका कॉस्ट कितना है मालूम है कि तुमको इन्वेस्टमेंट का? ये जो 17,000 करोड़ की मार्केट वैल्यू है, कॉस्ट इज, ऑब्जर्व ऑब्जर्व, कॉस्ट इज जो 30, देखो शीट वन पे जाता हूं मैं, उनके 31 मार्च 2017 को उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट्स थे वो कॉस्ट पे वैल्यू की थी। कॉस्ट इन करोड़ इज 150 करोड़, 154 करोड़, तो इमेजिन 155 करोड़। अगर ये इन्वेस्टमेंट आज बेच दिए, व्हाट इज द सेल वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट? 17,300 करोड़. सेल वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज, अब तुम लोगों ने इनकम टैक्स थोड़ा बहुत सीखा है, सेल वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट लेस इंडेक्स्ड कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इज नॉट टेकन एट हिस्टोरिकल कॉस्ट। इन्होंने 155 करोड़ में शेयर्स खरीदे, लेकिन वो अलग अलग डेट पे खरीदे। जब तुम कैपिटल गेन का चैप्टर सीखोगे इनकम टैक्स में, और इन केस योर पेरेंट्स आर वाचिंग, दे विल बी नोइंग दैट कैपिटल गेन इज नॉट कैलकुलेटेड विथ रेफरेंस टू सेल वैल्यू माइनस कॉस्ट। आपको क्या करना है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का इंडेक्सेशन करना होता है। मतलब क्या बोलता हूं, एक सिंपल लॉजिक सुनो। तुमने 155 करोड़ के शेयर्स खरीदे थे, उस टाइम पे इंडेक्स नंबर क्या हाँ था, सर. इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन क्या था, लेट अस अज्यूम उस टाइम पे इन्फ्लेशन का इंडेक्स था 112 पे, और आज वो इन्फ्लेशन का इंडेक्स नंबर है, लेट्स से चलो 690 पे अज्यूम कर लो। एक्चुअल नंबर इज वेरी लो, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आता है 900 करोड़, बट एक्चुअली देयर इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इन माय कैलकुलेशन विल बी अराउंड 4-5,000 करोड़ रुपीज। बट अज्यूम कर लो इनका इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 1,000 करोड़ ही है, सिर्फ हाँ सर. 1,000 करोड़ उनका इंडेक्स कॉस्ट है। तो इसको क्या बोलते हैं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, बिकॉज दे आर ओनिंग द शेयर हाँ, फॉर अ वेरी लॉन्ग लॉन्ग टर्म, टाइम. लॉन्ग टाइम, राइट, इट इज मोर देन वन यस ईयर। सर. तो इनका गेन होता है दिस माइनस दिस, एक्चुअल गेन विल बी मच लोअर माय फ्रेंड्स, बिकॉज ये जो अरुण जेटली ने जब 31 जनवरी 2018 को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन टैक्स इंडिया में इंट्रोड्यूस किया वापस, सो ही हैज गिवन अ वन कॉन्सेप्ट विच यू विल लर्न लेटर इन इनकम टैक्स, ग्रैंड फादरिंग क्लॉज। आई रिपीट व्हाट व्हाट आई एक्सप्लेन, ग्रैंड फादरिंग मतलब इकतीस ग्रैंडफादरिंग. 31 जनवरी 2018 तक जितना भी प्रॉफिट तुमको हुआ है उसके ऊपर 1 रुपया भी टैक्स नहीं लगेगा। तो एक्चुअल टैक्स जो लगेगा वो 31 जनवरी 2018 के बाद जो मार्केट वैल्यू में अप्रिसिएशन हुआ ना उसके ऊपर ही टैक्स लगेगा, बट दैट टैक्स रेट इज हार्डली 10%। टैक्स रेट भी कुछ ज्यादा नहीं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन इज टैक्स एट अ स्पेशल रेट, आई होप यू पीपल नो। यस सर. तो टैक्स अमाउंट कितना आएगा, अगर मैं अज्यूम भी करता हूं 16,000 करोड़ उनका कैपिटल गेन है, उसका 10% ले लिया मैंने, तो भी टैक्स अमाउंट इज हार्डली, लेट मी जस्ट, 1,600 करोड़। सो आफ्टर टैक्स अमाउंट कितना मिलेगा, आफ्टर टैक्स क्रेडिट टू पीएनएल, 1,468. क्रेडिट टू पीएनएल, आई डोंट नो वेदर यू हैव अप्लाइड अ करेक्ट ब्रेन, तुमने सेल किया इन्वेस्टमेंट को इतना, तुम्हारे बुक्स के हिसाब से कॉस्ट थी उसकी 155 करोड़, 155 करोड़ तुम्हारे बुक्स के हिसाब से कॉस्ट थी, माइनस तुमने टैक्स पे किया 1,632 का, तो अगर ये इन्वेस्टमेंट बेच दिए तो 15,531 करोड़ रुपीज। अरे गर्ग, तूने साले, माफ किया. तूने माती क्या खाया मालूम है, तूने 1,000 करोड़ लिया, तूने क्या किया 16,000 माइनस 1,632 किया। अरे ये इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इनकम टैक्स के कैलकुलेशन के लिए है, पीएनएल को क्या क्रेडिट करेगा, पीएनएल को तुम्हारा सेल वैल्यू कितना है 17,000, पीएनएल में जाएगा सिंपली सेल, सेल कितने में किया तुमने 17,000 करोड़ में सेल किया। हाँ. पीएनएल के लिए कॉस्ट क्या है, हिस्टोरिकल कॉस्ट, अकाउंटिंग के लिए मेरा हिस्टोरिकल कॉस्ट है 155 करोड़, हाँ सर. 155 करोड़ का मेरा कॉस्ट है, और मैंने टैक्स पे किया कितना, टैक्स पे किया 1,632,
तो मैंने इतना मेरे को मिला माइनस मेरा कॉस्ट इतना है माइनस टैक्स इतना है, 15,000 करोड़ का प्रॉफिट मेरे पीएनएल को आफ्टर टैक्स बेसिस पे क्रेडिट होगा। राइट नाउ दैट प्रॉफिट सम ऑफ दिस इज इन ओसीआई अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, बट जब तुम इन्वेस्टमेंट बेचते हो अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम से वो रिजर्व्स एंड सरप्लस मतलब पीएनएल को जाता है और पीएनएल से जी टैक्स भर के आता है। हाँ तो सर अगर ये कंपनी बच्चों बच्चों दो कंसेप्ट ठीक से सुन लेना मेरा अभी भी, और एक खतरनाक एक्सेल का चीज बाकी है, 2 मिनट जिनको पेशेंस है वो रुकना, कुछ कमीने कुत्ते जा रहे छोड़ के। पाकिस्तानी हो सकते हो। क्या समझा तुमको, अगर ये कंपनी का वाइंडिंग अप हो गया तो 17,000 करोड़ का वैल्यू तुमको मिल जाएगा उसके ऊपर। चलो 1,000 करोड़ का टैक्स जाने दो, इतना टैक्स जाने वाला भी नहीं है, तो 15,000 करोड़ पीएनएल को क्रेडिट होता। अब 15,000 करोड़ का अगर पीएनएल को क्रेडिट हुआ और वो तुमने पर शेयर बेसिस पे डिस्ट्रीब्यूट किया, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं कंपनी के, 1 करोड़ 14 लाख 1 करोड़, ये दिस डिवाइडेड बाय 1 करोड़, कुछ समझा क्या, नंबर ऑफ शेयर्स इज हाँ वन पॉइंट सर वन करोड़। तो पर शेयर प्रॉफिट कितना होता है इनको, पर शेयर प्रॉफिट दैट अ कंपनी विल अर्न इज दिस डिवाइडेड बाय दिस, 13,000 रुपया पर शेयर पर शेयर ऑफ ओके महाराष्ट्र स्कूटर्स। 15,000 करोड़ अगर तुम्हारे पीएनएल को क्रेडिट हो गया तो पर शेयर 13,000 रुपए का सर प्रॉफिट है, और वो कंपनी का एक शेयर मार्केट में आज चल जी रहा है 3,600 रुपए को छह सौ सिर्फ, रुपए का हाँ सर थ्री इसलिए टाइम्स मैंने बन कल खरीदा। जाएगा हाँ मैंने खरीदने का और लॉजिक भी है, 2 मिनट रुको जरा, मेरे खरीदने का लॉजिक और है, अभी खत्म नहीं हुआ, वो समझने के लिए थोड़ा दिमाग और पेशेंस लगता है सबसे इंपॉर्टेंट। तो पहली चीज क्या सिखाई मैंने तुमको, कंपनी का वैल्यूएशन करने का दो तरीका है, आइदर लिक्विडेशन बेसिस पे तुम वैल्यूएशन करो या तुम्हारे गोइंग कंसर्न बेसिस पे वैल्यूएशन करो। गोइंग गोइंग कंसर्न कंसर्न बेसिस बेसिस पे पे कंपनी 180 करोड़ रुपया कमा रही है, हाँ सर कंपनी इज अर्निंग 180 करोड़ यस सर ऑन अ गोइंग कंसर्न बेसिस, उसको अगर मैं वैल्यूएशन करूं तो 24 टाइम्स पी रेशो के हिसाब से वैल्यूएशन हो रहा है। लेकिन अगर ये कंपनी का वाइंडिंग अप होता है तो वाइंडिंग अप होने के बाद वो कंपनी का मार्केट वैल्यू, उस कंपनी का जो गेन है 15,000 करोड़ का गेन पीएनएल को आएगा, अज्यूम कर लो वो 15,000 डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, पर शेयर डिस्ट्रीब्यूशन इटसेल्फ विल बी 13,000 रुपीज पर शेयर इफ पर द कंपनी शेयर डिसाइड्स टू डिसॉल्व द बिजनेस। मैं बाकी का जो उनका प्रॉपर्टी है उसका वैल्यूएशन ले ही नहीं रहा हूँ, बाकी के उनके पास कुछ डिबेंचर्स है थोड़े बहुत है 101 करोड़ के, वो 100 करोड़ में बोलता हूँ चलो ऐसा बांट दिया हमने, ऐसे ही चैरिटी कर दिया। क्या दिखता है तुमको इससे, कंपनी इज हाईली हाईली अंडर अंडर वैल्यूड इन माई वैल्यूड ओपिनियन, इन माई ओपिनियन। मार्केट ओपिनियन कैन बी डिफरेंट, मार्केट ओपिनियन कैन बी डिफरेंट, दैट्स व्हाट आई टोल्ड यू, आई मे बी हॉरिबली रॉन्ग। See, I am trying to do a valuation on the basis of liquidation value, but company is not willing to wind up. अगर winding up कर दिया और उन्होंने market में अगर बेच दिया, market में 17,000 करोड़ के block deals हो सकते हैं, ये चारों companies के shares तुम बेच सकते हो, एक दिन में बेचने की जरूरत नहीं है, you can sell them over a period of time. एक महीने के ऊपर आप आराम से 17,000 करोड़ बिकने के लिए कुछ भी लगता नहीं है, तो मार्केट में बिके ये हो सकता है, लेकिन महाराष्ट्र स्कूटर्स वाइंड अप करने के लिए तैयार नहीं है। बट मुझे बोलो आज नहीं कभी ना कभी तो बजाज ग्रुप को भी इसमें, ये महाराष्ट्र स्कूटर्स का 51% किसके पास है, बजाज होल्डिंग्स बजाज होल्डिंग के पास है, बजाज होल्डिंग कभी ना कभी तो ये कंपनी कोई बिजनेस नहीं कर रही है, ऑपरेटिंग बिजनेस जो इनका है बहुत चिल्लर है, एज आई टोल्ड यू ऑपरेटिंग बिजनेस इज नॉट समथिंग विच इज वेरी सिग्निफिकेंट, दिस हाँ कंपनी सर इज नॉट मैन्युफैक्चरिंग एनी स्कूटर्स और एनीथिंग। सो एट सम पॉइंट ऑफ टाइम इफ द बजाज ग्रुप डिसाइड्स टू अनलॉक वैल्यू, क्योंकि जो महाराष्ट्र स्कूटर्स का पैसा मिलेगा उसका 51% किसको जाने वाला है, बजाज होल्डिंग्स बजाज होल्डिंग्स को जाने वाला है, तो अगर उन्होंने अनलॉक करने का सोच दिया, दिस इज कॉल्ड द वैल्यू अनलॉकिंग, द शेयर होल्डर्स विल गेन ट्रिमेंडसली हैंडसमली, ट्रिमेंडसली शेयर होल्डर्स विल गेन। या अगर कुछ नहीं हुआ तो भी अगर तुम शेयर्स अभी राइट नाउ इफ यू सी, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, कंपनी इज डिस्ट्रीब्यूटिंग डिविडेंड ऑफ अबाउट 65-70% ऑफ द प्रॉफिट्स, तो ये जो 180 करोड़ है उसका 65% दे आर डिस्ट्रीब्यूटिंग एज अ डिविडेंड, लेट्स अज्यूम फॉर द ईयर 31 मार्च 20 उन्होंने कम डिविडेंड डिक्लेयर किया था क्योंकि कोरोना वायरस आया था, तो
अगर इफ आई कैलकुलेटेड डिविडेंड यील्ड आल्सो, डिविडेंड यील्ड, तुमने अगर शेयर्स करंट वैल्यूएशन पे खरीदा, 117 करोड़ का डिविडेंड कंपनी देगी एज अ परसेंटेज ऑफ द मार्केट वैल्यू ऑफ द कंपनी, दैट इज स्टिल सम डिसेंट 3%. It is 3% of the valuation. Assuming company pays 65% of the profits. Last year they have given a lesser dividend, 2020. But I'm looking for going forward. I think they'll give a dividend. So you can keep on earning 2-2.5% of market price, current market price as a dividend. Or agar company ne sach mein, main jo bol raha hu wo kiya, company karegi aisa guarantee koi nahi hai. I'm not speaking on behalf of company or I don't know anything. I'm just trying to see. मैं क्या कर रहा हूं, मेरे दिमाग में जो लॉजिक है वो ये है, अगर मैं म्यूचुअल फंड में पैसा डालता हूं और म्यूचुअल फंड बाकी कंपनीज में इन्वेस्ट करता है, व्हाट इज द एनएवी ऑफ अ म्यूचुअल फंड? एनएवी, म्यूचुअल फंड का जो एनएवी रहता है वो कैसे डिसाइड होता है बच्चों? गर्ग याद है क्या तेरे को साले? नहीं सर. नहीं सर, क्या लेक्चर में बताया था तुमको? भूल गए साले. एनएवी इज नथिंग बट मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट्स ऑफ म्यूचुअल फंड minus liabilities if any, that is market value of net assets in numerator divided by number of units. समझा सर. तो ऐसे ही महाराष्ट्र स्कूटर्स को आप इमेजिन करो, ये एक म्यूचुअल फंड है. ये म्यूचुअल फंड ने इन चार कंपनीज में इन्वेस्ट करके रखा है. हाँ सर. उसकी मार्केट वैल्यू 17,000 crore है. हाँ सर. उसके अगेंस्ट कुछ लायबिलिटी, चलो 100 crore के लायबिलिटीज ले लो, डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. अगर मैं लेता हूं तो महाराष्ट्र स्कूटर्स का मार्केट वैल्यूएशन बहुत ज्यादा चाहिए, लेकिन वो है नहीं, क्योंकि बजाज ग्रुप ने अभी तक कोई इंटेंशन, कोई इरादा दिखाया नहीं है कि दे वॉन्ट टू लिक्विडेट दिस कंपनी. आज नहीं, 10 साल के बाद, 15 साल के बाद, कभी ना कभी तो हो सकता है. एंड नंबर टू, if you buy this particular company, hey Pratik Soman, just wait, I will answer doubt when I want to answer, don't disturb in between. Yaar logo ko akal naam ki cheez nahi hoti yaar. Ek doubt nahi, mujhe 3-4 times wahi doubt pe bhej rahe, beech mein disturb hota hai beta yahan par. When I say doubt, please ask a doubt. I think you people need to understand this basic sense. Main kuch bol raha hu, mera kuch logical flow hai. Doubt mujhe jab lena hai to main le lunga na. वही डाउट 3-4 times करते हैं. तुमको लोगों के डाउट पूछने का परमिशन दिया मतलब ये कि तुम कुछ भी बरे. 4 times वही कर रहे हैं यार. हैव पेशेंस. आई आंसर, मैंने कभी डाउट आंसर नहीं किया कोई लेक्चर में? हमेशा करते हो सर. यार मतलब दिमाग नहीं है यार लोगों को, थोड़ा मतलब बेसिक डिसेंसी होना चाहिए यार. So, I was saying, this particular company, when you buy the shares of this particular company, it is as good as like investing in a mutual fund. Yes, sir. Right? ठीक है, ये हो गया liquidation value का concept. There is another concept that I applied while taking a decision to invest somewhere in the month of October. I had shown you today in some lecture. First, I invested in the month of October. The other investment that I made is yesterday. So I have the shares of this particular company. I'm not intending to sell them at any point of time in the near future. Because in my opinion, there is a huge gap between the true worth of the company, jisko hum bolte intrinsic value. Kaise intrinsic value nikalunga? Agar main dekhta hu, ye 17,000 crore tumhare kya hai? Company ke investments ki value hai. Divided by number of shares of the company in crores. In crores, iske number of shares hai 1.14. To company ke ek share ki intrinsic value 15,000 rupees है, 15,000 crore, 15,000 rupees per share is intrinsic value, the real worth of the company. But the shares are trading in the stock exchange as 3665. चलो मैं मानता हूँ ये 15,000 में तुम टैक्स भरना पड़ेगा कंपनी को, जब इन्वेस्टमेंट बेचेंगे तो इनकम टैक्स बेचना पड़ेगा, भरना पड़ेगा. तभी भी इनकम टैक्स माइनस करने के बाद भी मैंने यहाँ पे 13,590 रुपया निकाला था. That is what my guess is. But obviously, ये चीज़ materialize होने के लिए कंपनी को winding up में जाना पड़ेगा. Winding up इतना आसान नहीं है. Promoter decide करेगा winding up करना है कि नहीं. Shareholder बोलते हैं winding up करो या merge करवा लो या हमको ये value का benefit दो, उससे कुछ नहीं होता. Obviously, Bajaj Group will not wind up this company anytime soon for next 10-15 minimum years.
मिनिमम ईयर्स, क्यों? इतने सालों से उन्होंने नहीं किया तो अभी क्यों करेंगे, उनके पास पैसे की जरूरत नहीं है. दे आर विलिंग टू रिमेन इन्वेस्टेड इन दीज कंपनीज. सो व्हेन यू बाय महाराष्ट्र स्कूटर्स यू आर गोइंग टू रिमेन इन्वेस्टेड इन दीज कंपनीज फॉर द नेक्स्ट 15 ईयर्स. अगर ये कंपनीज का शेयर प्राइस, बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, बजाज फिंसर, बजाज होल्डिंग्स, इनका शेयर प्राइस बढ़ गया तो ऑब्वियसली महाराष्ट्र स्कूटर्स का शेयर प्राइस भी बढ़ेगा. हाँ. अब मेरे को क्या करना है, मेरे को एनालाइज करना है पिछले 3-4 साल में इन इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू और महाराष्ट्र स्कूटर्स की मार्केट कैप, उसका रिलेशन क्या है, कोरिलेशन क्या है, इनका लिंकिंग क्या है. और वो समझने के बाद, मेरे पास अक्टूबर में उतना ज्यादा कैश फ्लो नहीं था, अदरवाइज आई वुड हैव इन्वेस्टेड अराउंड 40-50 लाख रुपीस इन द मंथ ऑफ अक्टूबर ओनली इन दिस पर्टिकुलर कंपनी. अक्टूबर में दिस गैप वॉज ह्यूज. नाउ आई वॉन्ट टू शो यू दिस पर्टिकुलर गैप विच आई डिड द कैलकुलेशन अक्टूबर, बट जस्ट आई वॉन्ट टू टीच माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल टू यू, सो आई एम डूइंग अ लाइव कैलकुलेशन इन फ्रंट ऑफ यू. इट विल रिक्वायर मोर टाइम, इट रिक्वायर्स अ पेशेंस, अदरवाइज आई कैन जस्ट ओपन द फाइल एंड शो इट टू यू, बट आप उससे रियल लर्निंग कभी नहीं होगा उससे डेटा गैदर करना. तो दूसरा जो चीज है ना, दिस इज कैचअप ऑफ वैल्यूएशन. ये जो अंडरलाइंग कंपनीज है उनके वैल्यू में जो चेंज हो रहा है और महाराष्ट्र स्कूटर्स के वैल्यू में जो चेंज होता है, उनका रिलेशनशिप क्या है, वो ढूंढना बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? लुक एट दिस, यू विल गो मैड. आपको ये महाराष्ट्र स्कूटर्स का थोड़ा बैकग्राउंड दिखाता हूं. वैल्यू रिसर्च करके एक वेबसाइट है, वहां पर मैं महाराष्ट्र, तुम कोई भी वेबसाइट पर जा सकता है, ऐसा कोई जरूरत नहीं है. आई एम लुकिंग एट वैल्यू रिसर्च का डेटा ऑन महाराष्ट्र स्कूटर्स. It is available on every website. It is basically performance. Can you see the stock performance here, Mr. Garg? Kidhar hai? Mouse. Haan sir, dikh raha hai. Annual. Look at this. Can I zoom this? 2014 से लेके 2020 तक annual returns है महाराष्ट्र स्कूटर्स के. 2014 में ये शेयर ने रिटर्न दिया था 145%. 2015 41%. 41%. 2016 13%. 71%. The only year in which it has given negative return is basically because of the coronavirus. जो इन्वेस्टिंग कंपनीज थे उनकी वैल्यू डिक्लाइन हुई थी, लेकिन उसके बाद जो कंपनीज में इस कंपनी का इन्वेस्टमेंट है वो बाउंस बैक हो चुका है. बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, बजाज फिंसर, इन सब की शेयर प्राइसेस क्या हो चुकी है, बढ़ चुके हैं वापस. लेकिन महाराष्ट्र स्कूटर्स का प्राइस अभी तक बढ़ चुका नहीं है. इन माय ओपिनियन दिस विल डू अ कैच अप. द फर्स्ट इन्वेस्टमेंट दैट आई डिड इन द महाराष्ट्र स्कूटर्स वाज एट 2700 रुपीस. इन द 2700 वाज अ प्राइस, इफ यू रिमेंबर, कुछ मैंने बताया था आपको. अभी वो ऑलरेडी 3600 पे. हां, वो पूरा बताया था कि कितने में खरीदा था, क्या दिवाली के पहले खरीदा था. दिवाली के जस्ट क्लोज टू दिवाली. सो दिस इज कैच अप वैल्यूएशन. अब ये कैच अप वैल्यूएशन कैसे होता है, इसके लिए मेरे को ट्रेंड एनालाइज करना पड़ेगा. लास्ट 2 इयर्स का, 2-3 इयर्स का ट्रेंड एनालाइज करना पड़ेगा मेरे को, और ये एक प्रोसेस खतरनाक है. देख लेना, मैं पहले क्या करता, अभी कुछ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पर जाने वाला है, मैं शेयर प्राइसेस डाउनलोड करने वाला है. किन किन कंपनीज की शेयर प्राइस डाउनलोड करूंगा मैं, देखो ये कंपनी बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, बजाज फिंसर, बजाज होल्डिंग्स, एंड आई एम गोइंग टू टीच यू वन किकैस एक्सेल फॉर्मूला. खतरनाक फॉर्मूला है, 2021 में इंट्रोड्यूस किया है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ने. आई लव दिस फॉर्मूला अ लॉट. जस्ट रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है, इट्स टू गुड फॉर्मूला. सो आई विल यूज दैट पर्टिकुलर फॉर्मूला. जस्ट ऑब्जर्व वेयर आई एम गोइंग, यू विल गो मैड. गर्ग, हां सर, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का वेबसाइट दिख रहा है क्या? हाँ सर. आई गो टू BSE, आई वॉन्ट टू डाउनलोड हिस्टोरिकल प्राइसेस. कहाँ पे मिलता है वो? आई गो टू मार्केट्स. मार्केट्स के बाद जाने के बाद राइट साइड में नीचे हिस्टोरिकल डेटा आएगा. थोड़ा सा स्लो हो गया कंप्यूटर, आई डोंट नो ब्लडी व्हाई इट हैज गॉट स्लो, लेट इट बी. सो आई क्लिक ऑन इक्विटी. इक्विटी में राइट साइड पे यहाँ पर हिस्टोरिकल डेटा रहता है. आई क्लिक ऑन हिस्टोरिकल डेटा, आएगा ओपन हो रहा है. हिस्टोरिकल डेटा में यहाँ पर हिस्टोरिकल स्टॉक प्राइसेस होते हैं, दिख रहा है तुमको? हिस्टोरिकल स्टॉक प्राइसेस, ये पेज है. ये पेज मैंने आपको इन्फोसिस के असाइनमेंट के लिए भी बताया था, याद होगा तुमको तो. हाँ, सर. सो आई सर्च,
अरे पाकिस्तानी पब्लिक छोड़ के जा रहा है लेक्चर मस्त। अरे जिसको जाने का है छोड़ के जाओ रे बाबा। और तुम जिसको डाउट है ना प्रतीक सोमन थोड़ा वेट कर, मैं पक्का डाउट आंसर करेगा तेरा, सब कुछ आंसर करेगा। मैं एक एक कंपनी को डाउनलोड करता है, बजाज ऑटो, बजाज ऑटो बस। चल मैं पहले भी डाउनलोड किया इसलिए वो आता है। हाँ बजाज ऑटो लिमिटेड, ये मैंने बजाज ऑटो लिमिटेड नीचे एक्चुअली सिलेक्ट हो रहा है वो बजाज ऑटो। आई वांट अ डेली प्राइसेस ऑफ बजाज ऑटो। मेरे को सिर्फ लास्ट है ना कोरोना पैंडेमिक के पहले क्या सिचुएशन था और पैंडेमिक के बाद क्या बदला है। तो पैंडेमिक आया 2020 में, हाँ सर, मेरे को 2019 से डेटा चाहिए, 1 जनवरी 2019 या 2018 से भी ले सकते तुम, 2018, 1 जनवरी 2018 से लेके कल तक का डेटा मेरे को चाहिए। बजाज ऑटो का पर डे शेयर प्राइस चाहिए, डेली शेयर प्राइस ऑफ बजाज ऑटो। आई क्लिक वो सबमिट करता हूँ, वो आ जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड सीएसवी का ऑप्शन रहता है एट द बॉटम, डाउनलोड ऑल द रिकॉर्ड्स, मैं डाउनलोड कर रहा है ऑल द रिकॉर्ड्स। तो बजाज फाइनेंस का फाइल डाउनलोड हो चुका है, मैंने पास्ट में भी कभी किया होगा बजाज ऑटो को। 532977 दैट इज अ कोड ऑन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज इनटू ब्रैकेट 2 बिकॉज मैंने पहले भी डाउनलोड किया था। तो बजाज ऑटो हो गया, फिर कौन सा शेयर डाउनलोड करने का आपने को, बजाज फाइनेंस डाउनलोड करने का, बजाज फाइनेंस लिमिटेड, ये सेम रह गया। आई क्लिक ऑन सबमिट, वो जनरेट करेगा। यहाँ पे चेक करने का नाम आ गया क्या, बजाज फाइनेंस आ गया 1 जनवरी 2018 से लेके 100। आई क्लिक ऑन डाउनलोड ऑल द रिकॉर्ड्स। तो बजाज फाइनेंस भी मैंने पहले डाउनलोड किया था तो वापस आ गया। क्या मैंने कभी तो खेला होगा, मैं मालूम नहीं अभी मेरे को कब कब खेलता मैं। बजाज फिनसर, आई क्लिक ऑन सबमिट। तो ये बजाज फिनसर है, डाउनलोड किया मैंने, खतरनाक पागल। दिस इज कैचअप ऑफ द वैल्यूएशन। और ये कैचअप समझने के लिए तुमको एक्सेल का एक फंक्शन लगता है। बजाज फाइनेंस हो गया, बजाज फिनसर हो गया, बजाज होल्डिंग्स, बजाज होल्डिंग्स वो भी आ गया, सबमिट हो गया। यस परफेक्ट। आई विल क्लिक ऑन डाउनलोड ऑल द रिकॉर्ड्स, डाउनलोड कर रहा है, डाउनलोड किया उसने। फिर कौन सा हो गया, महाराष्ट्र स्कूटर्स भी चाहिए हमको, महाराष्ट्र स्कूटर्स लिमिटेड। आई डाउनलोड महाराष्ट्र स्कूटर्स ऑल्सो, डाउनलोड ऑल रिकॉर्ड्स। तो अभी सब रिकॉर्ड्स मैंने डाउनलोड कर दिए हैं, राइट। सो चार्जिंग बंद करो बोल रहा है बच्चा, ठीक है, लेट मी स्विच ऑफ द चार्जर। ठीक है, ऑब्जर्व नाउ, ये मैंने क्या किया, हर एक कंपनी का डेटा डाउनलोड कर लिए। हाँ सर। अब मैं एक एक फाइल ओपन करता हूँ, इसको हाइड करने दो मेरे को, ये कंट्रोल पैनल को। सो एट द बॉटम द फर्स्ट वन, अरे ये एक कम आ गया रे, महाराष्ट्र स्कूटर डाउनलोड नहीं किया क्या मैंने, नहीं किया, चार ही फाइल दिख रहे। Show all in the folder. Let me see in the show all in the folder. So I missed one download, I think. Sir, Bajaj Finserv nahi hua download. Okay, Bajaj Finserv is not downloaded. Okay, let me just check. I'll go back there. Bajaj Finserv download nahi kiya maine. I missed Bajaj Finserv. Bajaj Finserv Limited. 532978 is a code of Bajaj Finserv. हाँ, Bajaj Finserv ही डाउनलोड नहीं होता, फाइल का नंबर ही आता। यस, Bajaj Finserv was not downloaded. Very good. बच्चे मतलब इतना स्पेसिफिक फोकस रहते थे, गुड लाइक दैट। सो आई गो टू शो इन फोल्डर। अब मेरे पास सब कंपनीज आ गए थे, सबसे पहले मैंने किसको डाउनलोड किया था, Bajaj Auto. बजाज ऑटो, अभी बजाज ऑटो का जो फाइल है 532977 उसको मैं ओपन करता हूं। आई विल ओपन बजाज ऑटो, दिस इज पर डे शेयर प्राइस ऑफ बजाज ऑटो, इट्स ओपनिंग अप। तो ये बजाज ऑटो है, लेकिन ये कहीं पे लिखा नहीं है बजाज ऑटो है, तो ये बजाज ऑटो का शेयर प्राइस है। ठीक है, आपको आज के प्राइस से समझ में आता है, 3863 इज बजाज ऑटो, 3863 आपने लिखा था ना बजाज ऑटो, नहीं ये बजाज ऑटो नहीं आया, ये कोई तो दूसरा ही आया है। हाँ नहीं, आज का प्राइस, हाँ 37
3784 उसका क्लोजिंग प्राइस होना चाहिए 3784 के लगभग लगभग। हाँ है, क्लोज प्राइस 26 फरवरी का है, 3800 दिखा रहा है ये। हाँ दिस इज बीएसई, वहां पर एनएसई दिखाया होगा 3784 करेक्ट। बजाज फाइनेंस, दिस इज बजाज ऑटो। अब मेरे को क्लोजिंग प्राइसेस चाहिए डिफरेंट डिफरेंट डेट के, मैं बाकी के सब कॉलम डिलीट कर देता हूँ, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन अदर कॉलम्स। आई वांट अ क्लोजिंग प्राइस ऑफ दिस इज विच कंपनी, बजाज ऑटो, बजाज ऑटो। ठीक है, अब बच्चों देखो पागल होने वाला है तुम, ये सीएसवी फाइल है, अभी एक्सेल का फॉर्मूला आने वाला है, आर यू पीपल रेडी? यस सर। पब्लिक, ये बजाज ऑटो का शेयर प्राइस है, डेट है, बजाज ऑटो का शेयर प्राइस है, बस। अब मेरे को बाकी कंपनीज भी यहाँ पे चाहिए। बजाज ऑटो के बाद मैंने किसको डाउनलोड किया था, बजाज फाइनेंस डाउनलोड किया था ना? हाँ सर। बजाज फाइनेंस, फिर मैंने कौन सा डाउनलोड किया था, फिनसर्व, बजाज फिनसर्व डाउनलोड नहीं किया था, फिर मैंने बजाज होल्डिंग्स डाउनलोड किया था। हाँ सर, होल्डिंग्स वो मैं उसी सिक्वेंस पे रखता हूँ, बजाज होल्डिंग्स, फिर मैंने क्या किया था, बजाज, फिर मैंने महाराष्ट्र स्कूटर्स का किया था, ये महाराष्ट्र का लिखते हैं इसको सिर्फ, एंड देन मैंने क्या किया था, फिनसर्व को किया, फिनसर्व किया था। ठीक है, मैं हर एक के शेयर प्राइसेस यहाँ पे लेके आने का, मेरे को एक ही कॉलम में चाहिए, अभी पांच अलग अलग फाइल है बच्चों, अपने को एक ही कॉलम में चाहिए, कहां से लाएंगे, दिस इज वेयर एक्सेल फॉर्मूला इज। तो मैंने आपको पहला एक्सेल क्या क्या सिखाया आज प्रैक्टिकल नॉलेज में, एक्सेल का पहला फॉर्मूला सिखाया मैंने, दैट फंक्शन वाज ट्रांसपोज, ट्रांसपोज दो तरीके से सिखाया, फिर लिक्विडेशन वैल्यू समझा तुमको, गोइंग कंसर्न का वैल्यूएशन समझा, कैपिटल गेन का कैलकुलेशन समझा, अब मैं तुमको कैचअप वैल्यूएशन सिखा रहा हूं, उसके लिए एक्सेल का एक फंक्शन है एक्स लुकअप। क्या नाम बोला मैंने, एक्स लुकअप, एक्स लुकअप ये फंक्शन है, फंक्शन का नाम एक्स लुकअप है, पागल हो जाएंगे तुम, बट दूसरा फाइल ओपन करने दो मेरे को पागल होने के पहले। तो ये बजाज फाइनेंस का डेटा भी ओपन हो रहा है, ये बजाज फाइनेंस का डेटा है, तो ये शीट है बजाज फाइनेंस की, दिस इज अ शीट ऑफ बजाज फाइनेंस। ऑब्जर्व बच्चों, अभी एक्सेल के दो चार फंक्शन में सिखाने वाला हूं तुमको, पागल होने वाला, ये बजाज फाइनेंस है, यहां पर भी क्या है, डेट है, अरे गर्ग, हाँ सर, डेट है क्या, नहीं है, है ना सर, क्लोजिंग प्राइस है क्या, नहीं है, है ना। हाँ, अब मेरे को एक्सेल को कमांड देने का है, ये इधर, ये अपना प्राइस, ये अपना मेन शीट है, आर यू पीपल एबल टू सी मेन शीट? यस सर। ये शीट पे मेरे को कमांड देने का एक्सेल को, एक्सेल को बोलने का, मैंने रैप टेक्स्ट किया, समझा होगा तो, रैप टेक्स्ट किया, हाँ, तो मेरे को एक्सेल को बोलने का, हे एक्सेल, हे एक्सेल, लुक फॉर द डेट 26 फेब्रुवरी 2021 इन दैट अनदर शीट ऑफ बजाज फाइनेंस एंड फाइंड आउट द प्राइस ऑफ बजाज फाइनेंस इन दैट अनदर शीट, फाइंड आउट द बजाज फाइनेंस का शीट इन दैट, बजाज फाइनेंस का डेट ढूंढो और वहां पे जो बजाज फाइनेंस का रेट है उसको उठाओ और यहां पे पेस्ट कर लो, ऐसा मेरे को एक्सेल को बोलने का है। फॉर्मूला इज एक्स लुकअप, पुराने इसके पहले वाला वर्जन जो है वी लुकअप करके फॉर्मूला है, बट ये वी लुकअप से बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग है ये फॉर्मूला, दिस इज वे स्ट्रॉन्गर देन, इट डज द सेम थिंग ऑफ वी लुकअप प्लस इट डज समथिंग मोर। सो ऑब्जर्व, मैं एक्सेल को बोल रहा हूँ एक्स लुकअप, लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू मतलब आई नीड एक्सेल टू सर्च 26 फेब्रुवरी 2021 इन दैट अनदर शीट, सो दिस इज लुकअप वैल्यू कॉमा लुकअप अरे, दिख रहा है तुमको बच्चों? हाँ सर, दिख रहा है। लुकअप अरे, लुकअप अरे मतलब दिस वैल्यू शुड बी लुक्ड अप इन दैट अनदर फाइल, तो आई गो अल्ट टैब और कंट्रोल टैब, यू कैन गो टू द अनदर शीट बाय यूजिंग अल्ट टैब और कंट्रोल टैब, तो मैं कंट्रोल टैप करके यहां पर आ गया, या अल्ट टैप करके आ सकते हो, तुमको जो चाहिए हो, इस शीट में आ गया लुकअप, क्या चाहिए उसको, लुकअप अरे, क्या लुकअप करने का है, डेट, डेट कहां पर है बच्चों, यहां पर ए कॉलम में, तो मैंने उसको ए कॉलम सिलेक्ट किया, दिखा के ए कॉलम सिलेक्ट हुआ, हाँ सर, कॉमा डालता हूं वापस, तो देखो मैं क्या बोल रहा हूं एक्सेल को, हे एक्सेल, लुकअप ए टू, ए टू इन दैट आवर मेन शीट, इन दिस शीट, उसका नाम है 5000341 CSV, इज अ फाइल नेम, उसके अंदर ये शीट नेम है 5000341 CSV, उसमें कॉलम ए, सो लुकअप वैल्यू, लुकअप अरे, रिटर्न अरे, रिटर्न अरे मतलब अगर जो वैल्यू लुकअप करना है वो तुमको मिल गई तो क्या रिटर्न करना है, हमको क्या रिटर्न करना है, क्लोजिंग प्राइस रिटर्न करना है, तो मैं क्लोजिंग प्राइस का कॉलम, मैंने कॉलम ई सिलेक्ट किया, समझा क्या तुमको? हाँ सर। मतलब क्या है, फाइंड आउट द डेट इन दैट अदर शीट, मेन शीट, उसमें डेट जो है
वो इस शीट में ढूंढ लेना लुकअप अरे में, और अगर मिल गया तो लुकअप अरे के सामने उस डेट के सामने जो प्राइस है उस प्राइस को उठाना. इफ नॉट फाउंड व्हाट शुड आई डू, एक्सेल बोलता है व्हाट शुड आई डू इफ आई डोंट फाइंड इट, आई से इन्वर्टेड कॉमास के अंदर टाइप द वर्ड एरर देयर. तो अगर कोई वैल्यू नहीं मिल गया, कोई डेट नहीं मिल गया, तो टाइप क्या आएगा, एरर. मैंने हाथ से लिखा एरर, इन्वर्टेड कॉमास में लिखा एरर. मैच मोड, कैसे मैचिंग करना है डेट का, आई वॉन्ट एग्जैक्ट मैचिंग, तो जीरो मैंने टाइप किया एग्जैक्ट मैचिंग के लिए. कहा कैसे देखने का, ऊपर से नीचे देखू या नीचे से ऊपर देखू, आई से सर्च फर्स्ट टू लास्ट, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है. सर्च फर्स्ट टू लास्ट वन कंप्लीट आ गया. अबे देखो चौको है कि नहीं है, पागल हो गए कि नहीं, पागल हो गए. तो तुम ये डेट के लिए नहीं, तुम प्रोडक्ट कोड हो सकता है तुम्हारे पास, लेट से स्टूडेंट का रोल नंबर हो सकता है. तो लेट से मेरे को फाइंड आउट करना है, तुम बच्चे मार्क्स अपलोड करते हैं, रोल नंबर वहां पे लिखते हैं, अब मेरे को चेक करना है रोल नंबर, एडमिशन के हिसाब से रोल नंबर और नेम मैच हो रहा है कि नहीं, तो मैं क्या करता, रोल नंबर लगाता. या बुक का फॉर्म है, बुक का फॉर्म कितने लोगों ने भरा है बुक डिलीवरी का, तो मैं क्या करता, एडमिशन में रोल नंबर का है, बुक के फॉर्म में भी रोल नंबर है, तो मैं सिंपली एक्स लुकअप लगाता है, एक्स लुकअप, लुक एट दिस रोल नंबर इन दैट अदर शीट एंड फाइंड आउट यूजलेस पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हु हैव नॉट येट अप्लाइड फॉर द बुक्स, और द स्टूडेंट्स हु आर नॉट रजिस्टर्ड ऑन द जूम, और स्टूडेंट्स हु हैव एंटर्ड रॉन्ग रोल नंबर, है क्या नहीं है. बहुत सारे लोगों को तुम्हारा जूम का रजिस्ट्रेशन रिजेक्ट हो गया होगा क्योंकि तुम लोगों ने रॉन्ग रोल नंबर एंटर किया था. परसों ही वो एक बंदा था, वो तो अभी लेक्चर भी अटेंड नहीं कर रहा होगा मेरे हिसाब से, प्रीतेश ओसवाल. प्रीतेश है क्या तू. सो सिंपल लगाया मैंने यहां पर कंसेप्ट, किक एस. तुम कोई भी फील्ड पे सर्च कर सकते, इफ यू गॉट टू फाइल्स है और टू शीट्स है, एनीथिंग इन विच देर इज सम कॉमन की, रोल नंबर, यहां पर डेट कॉमन की था, या कंपनी का नाम, या कुछ भी प्रोडक्ट कोड, यू कैन जस्ट गेट द डेटा. अब आपको बाकी का डेटा चाहो बोलोगे सर हर बार लिखोगे का फॉर्मूला, नहीं, तुमको रेंज को कांस्टेंट करना है. एक्सेल ने दूसरा फाइल है, एक्सेल ने ऑटोमेटिकली कांस्टेंट कर दिया. देखो फॉर्मूला मैं वापस एक बार क्विकली एक्सप्लेन कर रहा हूँ. लुकअप वैल्यू, लुकअप ए टू फ्रॉम दिस शीट इन लुकअप अरे का कॉलम नंबर ए, एंड वंस यू फाइंड दैट डेट देयर रिटर्न इट एंड इट विल बी कॉलम ई. इफ यू डोंट फाइंड टाइप एरर. एग्जैक्ट मैचिंग चाहिए मुझे, सर्च मोड शुड बी वन टॉप टू बॉटम. अब सिर्फ इसको डबल क्लिक करेगा, चोको है खत्म. समझा क्या बच्चों. अब मैं एरर कहां पे आएगा चेक करता हूं. मैं फिल्टर लगाया, मैंने फिल्टर लगाया, फिल्टर आ गया. देखो यहां पर डेटा के अंदर फिल्टर रहता है, डेटा के अंदर फिल्टर रहता है, और यू कैन डू अल्ट डी एफ एफ. मैंने कीबोर्ड से किया अल्ट डी एफ एफ. सो एरर कहां पर आया क्या, मैं फिल्टर लगा के पूछता हूं. एरर कहीं पे एरर नहीं आया, मतलब ऑल डेट्स आर परफेक्टली मैच्ड. मतलब द डे व्हेन बजाज ऑटो वाज ट्रेडेड, बजाज फाइनेंस वाज आल्सो ट्रेडेड. अब मेरे को ये बजाज फाइनेंस का जो शीट है वो शीट बंद करना है. मेरे को क्या करना है, बंद करना है बजाज फाइनेंस का काम हो गया. लेकिन अगर वो शीट बंद किया तो यहाँ की जो वैल्यू है वो वैल्यू वैसे ही रहेगी, लेकिन मेरे को लिंक ब्रेक करना है. ये जो लिंक है ना, अभी क्या है, लिंक है ना फॉर्मूला. हाँ. ये मेरे को फॉर्मूला ब्रेक करना है, मेरे को लिंक हटा देना है. कैसे हटाएगा, मैं ये डेटा को मैं सिलेक्ट करता हूं. देखो अभी नया फंक्शन एक्सेल का सिखा रहा हूं तुमको, ये फॉर्मूला है ना मैंने. हाँ सर. अरे कमीनो, इधर फॉर्मूला दिख रहा है कि नहीं तुमको. दिख रहा है सर. मैंने इसको कंट्रोल सी किया, सिलेक्ट किया सबको और कंट्रोल सी किया, और मैं यहां पे जाके पेस्ट के अंदर पेस्ट स्पेशल में जाता हूं. पेस्ट स्पेशल में मैं बोलता हूं पेस्ट वैल्यूज. पेस्ट क्या करता हूं, वैल्यूज. ओके, गया फॉर्मूला. देखा क्या तुमने, वही फॉर्मूला. हाँ. तो लिंक हट गया. एडवांटेज क्या है, फाइल साइज कम होता है तुम्हारे दिमाग से. फिर उधर का फाइल गायब हो गया या फाइल चेंज हो गया तो आपका ये फाइल इंटैक्ट रहेगा. सीएसवी फाइल है ये, कॉमा सेपरेटेड वैल्यू. तो कॉमा सेपरेटेड वैल्यू फाइल में फॉर्मूला सेव नहीं होता, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले इस फाइल को मैं सेव करके रखता हूं तुम्हारे बैच के अंदर. सेव करके रखता हूं ये फाइल को, ब्रह्मास्त्र बैच. या इस शीट को मैं मूव करता हूँ अपना मेन फाइल में, जो मैंने वर्किंग किया था ना, वो महाराष्ट्र स्कूटर्स का फाइल बनाया था, उधर मैं मूव कर देता हूँ उसको. मैंने कैसे मूव किया, देखो इधर राइट क्लिक किया शीट को, देन आई से मूव और कॉपी, मूव दिस पर्टिकुलर शीट टू महाराष्ट्र स्कूटर्स, मूव कर दिया उसने. दिस शीट इज मूव हियर. तो अपना जो मेन डेटा था ना, ये महाराष्ट्र स्कूटर्स का क्या था, ये नंबर ऑफ शेयर्स दैट डोन और डिटेल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट,
इसको नाम देके रखता हूं मैं डिटेल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। ये थोड़ा सा हमने यहाँ पे ब्रीफ एनालिसिस किया था, मैंने अच्छा नहीं लिखा था एनालिसिस। और ये शेयर प्राइसेस है यहाँ पर, शेयर प्राइसेस। और ये शेयर प्राइसेस देखने के बाद जो एनालिसिस आने वाला ना, दैट गेव मी कन्विक्शन टू बाय द शेयर्स, इवन इफ बजाज ग्रुप डज नॉट लिक्विडेट महाराष्ट्र स्कूटर्स, आई डोंट केयर। क्यों? ये तुमको डेटा के बाद समझेगा। बजाज फाइनेंस आ गया बच्चों यहाँ पर। हाँ सर। अब मैं क्या करता हूँ वो, अभी देखो मेरे पास दो ही फाइल ओपन है, अल्ट डब्ल्यू डब्ल्यू, मैं क्लिक किया तो यहाँ पे दिखता है अल्ट डब्ल्यू डब्ल्यू, आई गेट टू नो व्हाट आर द फाइल्स ओपन, महाराष्ट्र स्कूटर्स ओपन है और ये दूसरा फाइल ओपन है, दूसरा फाइल ये बजाज फाइनेंस का है। मैं उसको क्या कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ, बजाज फाइनेंस हो गया। अब मैं बजाज होल्डिंग्स के लिए देखो, मैं स्पीड में काम करेगा अभी, बजाज होल्डिंग्स मैं गया वापस डाउनलोड में, बजाज होल्डिंग का ये अपना फाइल है, ओपन हो रहा है, होने दो उसको, ओपन हो गया क्या, उसको मैंने कॉलम फिट कर लिया उसके, ये बजाज होल्डिंग। अरे कमीने गर्द तू, म्यूट क्यों किया? हाँ सर। तेरे को छोड़ेगा नहीं मेरे को। सो बजाज होल्डिंग चाहिए मेरे को। अभी मैं क्या करेगा, वापस एक्स लुकअप लगाएगा, एक्स लुकअप, लुकअप दिस वैल्यू इन बजाज होल्डिंग और दिस पर्टिकुलर कॉलम, दिस इज लुकअप अरे, इफ यू फाइंड इट दिस इज माय रिटर्न अरे, अगर नहीं मिला तो एरर टाइप करके बोल, अगर एग्जैक्ट मैचिंग कर, वन नंबर चाहिए, हो गया मेरा फॉर्मूला लगा के, उसको मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया, उसको मैं सर्च करता हूं कहीं पे एरर आया क्या, एरर कहीं पे भी नहीं है, एरर नहीं है तो मैं इसको वापस सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी किया, अल्ट ई एस वी किया, पेस्ट स्पेशल हो गया, बजाज होल्डिंग बंद किया। बजाज होल्डिंग्स के बाद मैं ओपन करता है महाराष्ट्र स्कूटर्स को, तो महाराष्ट्र स्कूटर्स ओपन हो गया, महाराष्ट्र स्कूटर्स का मैंने ये किया, महाराष्ट्र स्कूटर्स में भी जाके एक्स लुकअप फॉर्मूला लगाएगा, दिस वैल्यू इन दैट पर्टिकुलर शीट, रिटर्न अरे इज क्लोज प्राइस, लुक फॉर इफ यू डोंट फाइंड टाइप द वर्ड एरर, इफ आई वांट जीरो एज एग्जैक्ट मैचिंग वन एंटर, कॉपी पेस्ट, पेस्ट स्पेशल, अल्ट ई एस वी, खत्म, इसको बंद कर ले। मेरा लास्ट शीट है बजाज फिक्सर, बजाज फिंसर ओपन हो जा, ओपन हो गया, इसको मैंने मैक्सिमाइज किया, इधर जाके एक्स लुकअप लगाता हूं, ये वैल्यू है, इधर जाके तू सर्च कर ले बेटा ससुरे, ये क्लोज प्राइस है तुम्हारा, ये हो गया एरर शीट, अगर नहीं आया तो ये 01 ब्रैकेट कंप्लीट एंटर, इसको मैंने ये किया, इसको मैं क्या करेगा, कंट्रोल सी अल्ट ई एस वी, मेरा काम हो गया, एरर है क्या इसमें, सर्च कर लेता मैं डेटा के अंदर, कहीं पे भी एरर नहीं है, इधर भी एरर सर्च किया मैंने, आई होप यू अंडरस्टूड द स्पीड। हाँ सर। इसको मैंने क्लोज कर दिया, खत्म। सर योर वॉइस कम्स अर्लियर देन द स्क्रीन, करेक्ट सर। सो खत्म हो गया, क्या इतना स्पीड तुम्हारा बैठना चाहिए, माउस को टच भी नहीं किया मैंने किधर भी, मैं आई वॉज डूइंग ओनली ऑन द कीबोर्ड, इट नीड्स टू, यू नीड टू गेट दैट पर्टिकुलर स्पीड। पहले मैंने पहला फॉर्मूला एक्सप्लेन करने का मेरे को टाइम गया, दिस इज वेयर पेशेंस इज रिक्वायर्ड। अगर तुम देखा लेक्चर शुरू करते टाइम पे 366 स्टूडेंट्स थे, अभी कितने हो गए, 335 हो गए, 30 बच्चों को दिमाग के ऊपर से गया होगा, उनको स्ट्रेस आने लग गया होगा। अरे तुम जब ऐसा चीज सीखता है ना बच्चों, तुम्हारा दिमाग शार्प होता है, उनको पेंसिल लगानी नहीं दिमाग को, 300 बच्चे तो आए नहीं लेक्चर को, 300 नहीं ज्यादा एक्चुअली, ग्रुप पे कितने 890 बच्चे, लेक्चर को आए 360। मतलब देखो ना तुम कोर्स, बच्चों को इंटरेस्ट ही नहीं है। हाँ अभी सब लिंक चले गए, जो छोड़ दो, अपने को उनका उनका कोई लेना देना नहीं है। तो गर्ग। हाँ सर। अब अपने को चेक करने का है कि ये शीट में कहीं दूसरा आउटसाइड लिंक है या नहीं है। कैसे चेक करोगे, यहाँ पे डेटा में जाने का, एडिट लिंक्स ग्रे है, मतलब लिंक है ही नहीं कोई दूसरे शीट का। जब दूसरे शीट से कोई लिंक रहता है ना, तो एडिट लिंक पे जाके तुमको समझता है कौन सा शीट लिंक्ड है। अभी कोई शीट लिंक्ड है क्या? नहीं। ठीक है, खत्म। अब मैं क्या करेगा, ये मेरे पास ये कंपनीज है, अभी देखो अभी खतरनाक डेटा आ गया, नाउ यू पीपल आर गोइंग टू गो मैड, मैड मतलब लिटरली मैड। अब ये क्या है, मैं महाराष्ट्र स्कूटर्स का डेटा यहां पर थोड़ा आगे लेके जाता हूं, इंसर्ट कट सेल्स, हाँ फिल्टर निकाल देता हूं, दीज ग्रीन कलर से जो मैंने सिलेक्ट किया अभी इनको येलो कलर किया मैंने, दीज आर द कंपनीज इन विच महाराष्ट्र स्कूटर्स हैज इन्वेस्टेड। यस सर।
ओके, मैं ये डेटा को सॉर्ट कर लेता हूं. आई सिलेक्ट एंटायर डेटा, आई हैव सिलेक्टेड एंटायर डेटा, आई क्लिक डेटा सॉर्ट. सॉर्ट किधर है मेरे को मालूम नहीं. हाँ, सॉर्ट. सो आई क्लिक ऑन सॉर्ट. सॉर्ट बाय डेट. डेट क्या कैसे सॉर्ट कर रहा है गर्ग, दिख रहा है तेरे को कैसे सॉर्ट कर रहा है मैं? डेट ए टू सी, ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट. ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट. तो मैंने सॉर्ट किया डेटा, समझा क्या? हाँ सर. मेरे को क्या जानने का है बच्चों? एनीवन कैन टेल मी व्हाट आई एम गोइंग टू डू? मैं मैजिक करने वाला हूँ, किसी को मालूम? कैन एनीवन एंटीसिपेट व्हाट मैजिक आई एम गोइंग टू डू? रिटर्न्स बाय रिटर्न्स ऑफ इन्वेस्टी कंपनीज वर्सेस रिटर्न्स ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. एब्सोल्युटली नो कोरिलेशन. एब्सोल्युटली नो. इट्स वेरी सिंपल टेक्निक. ट्रेंड एनालिसिस नो. एवरेज प्राइस ऑफ फोर कंपनीज एब्सोल्युटली नो. लेट मी एक्सप्लेन व्हाट आई एम गोइंग टू डू. बीटा, स्टैंडर्ड डेविएशन, चेंज इन महाराष्ट्र स्कूटर्स ड्यू टू चेंज इन अदर्स. हाँ, दैट इज समवॉट क्लोजर. सत्यजीत पाटिल. ऑब्जर्व, लुक एट दिस, लुक एट दिस. आई एम गोइंग टू फाइंड. आपको मैं नया फॉर्मूला सिखाने वाला हूं. आर यू रेडी टू गो मैड? यस सर. गर्ग, क्या क्या फॉर्मूले सिखाया मैंने तुमको? ट्रांसपोज सिखाया, एक्स लुकअप सिखाया, सॉर्ट सिखाया, फिल्टर सिखाया, पेस्ट स्पेशल सिखाया. हाँ सर. अब देखो खतरनाक फॉर्मूला आने वाला है. तुम लोग माँ कसम पागल होने वाला है. देखो मेरे को सिर्फ ये जो कॉलम का स्ट्रक्चर है और मेरे यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट का स्ट्रक्चर है वो सेम होना चाहिए. एनालिसिस वाला शीट जो था, लुक एट दिस. यहाँ पे मेरे पास क्या है? बजाज ऑटो, बजाज फाइनेंस, बजाज फिंसर और बजाज होल्डिंग्स. ऐसा डेटा है. ऑटो, फाइनेंस, फिंसर एंड होल्डिंग. ऑटो फाइनेंस, फिंसर एंड होल्डिंग. ऑटो, फाइनेंस, फिंसर चाहिए उसके बाद. फिंसर. तो मैं स्ट्रक्चर सेम रखता हूँ क्योंकि मेरे को एक फॉर्मूला लगाने का है. देखो तुम, अरे पागल होने के लिए तैयार है क्या तुम? हाँ सर. आई वॉन्ट टू फाइंड वैल्यू ऑफ, सी नंबर ऑफ शेयर्स जो है वो सेम है 2018 से लेके आज तक. वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. मैं फ्रीज पेन करता हूं यहां पर. अल्ट डब्ल्यू एफ फ्रीज पेन्स. मैंने फ्रीज पेन कर लिया. महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास इन चार कंपनीज के शेयर्स है. कौन से? ये येलो कलर में जो है वो. हाँ सर. कितने शेयर्स है वो मैंने उस शीट में लिख के रखा है. हाँ सर. मेरे को क्या चाहिए? दिस इज प्राइस पर शेयर. यस सर. और वहां पर क्या है? नंबर ऑफ शेयर्स. देखो नंबर ऑफ शेयर्स यहां पर है. जस्ट अ सेकेंड, ये शीट मैं यहां पर लेता हूं. ये जूम कोमल को हाइड ही करने दो साले को. तुमको दिख रहा है क्या जूम का कंट्रोल पैनल? नहीं सर. ये मेरे को साला बहुत परेशान करता है. हाँ. सो ऑब्जर्व, मेरे पास क्या है? मेरे पास प्राइस पर शेयर है. प्राइस पर शेयर है और नंबर ऑफ शेयर्स इधर है. ये देखो नंबर ऑफ शेयर्स, लेकिन स्ट्रक्चर सेम है. ऑटो, फाइनेंस, फिंसर, होल्डिंग. सब लोगों को दिख रहा है क्या? ऑटो, फाइनेंस, फिंसर, होल्डिंग. यस सर. ये नंबर ऑफ शेयर्स है. नंबर ऑफ शेयर्स इनटू प्राइस पर शेयर विल बी वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. यस सर. मेरे को मल्टीप्लिकेशन करने का है. हाँ सर. और मल्टीप्लिकेशन करने के बाद टोटल लेने का है. मेरे को क्या करना है? ऑटो के शेयर्स इनटू प्राइस पर शेयर, फाइनेंस के शेयर्स इनटू प्राइस पर शेयर, फिंसर के शेयर्स इनटू प्राइस पर शेयर, और उसका फिर क्या करना है? मेरे को टोटल लेने का है ना. हाँ. मेरे को मल्टीप्लीकेशन पहले करने का है, फिर टोटल लेने का. एक्सेल में एक फंक्शन है, सम प्रोडक्ट. क्या फंक्शन है? सम प्रोडक्ट. सम प्रोडक्ट. वो क्या करेगा? दो अरे, अरे अरे मतलब ये अरे है. अरे नंबर वन. हाँ सर. कॉमा अरे नंबर टू. कॉमा अरे नंबर टू. ये पेरेंट लोग देख नहीं रहे ना, मैं गाली भी दे रहा बीच बीच में. कितने लोग पेरेंट देख रहे थे? ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है. हेडफोन लगा के बैठे ना बच्चे. हाँ ठीक है. सो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं. तो सम प्रोडक्ट, आई से एंटर. ये क्या हो गया? मैजिक हो गया. गुड.
दिस इज सम प्रोडक्ट. हाँ हेडफोन लगा के बैठते जाओ बच्चों घर पे, घर वालों को बोलो थोड़ा बहुत ऐसा सेंसर्ड कंटेंट रहता है हमारा. तो सम प्रोडक्ट चलता है रे, लेकिन ये तुमको ऐसा प्यार से बात किया तुम लोग तो मेरे को सर पे चढ़ जाएगा तुम लोग. B2 into E2, ये क्या था? Price per share, comma B3 E3 of that analysis sheet, that is number of shares. This is price per share, और ये क्या है? Number of shares. हाँ. So I hope you understand. हाँ sir. So number of shares. Good. Divided by 1 crore. क्यों मेरे को crores में चाहिए? मेरे को rupees total चाहिए नहीं. 1 crore. So 8 crores. अभी साला मैं ज्यादा जीरो लगाया क्या कुछ? 1 crore 10 lakh 25,000. हाँ ठीक है. नंबर ऑफ शेयर्स को ही लगाया था मैंने. B3 E3 करेक्ट. B3 ऑटो फाइनेंस फिंसर एंड होल्डिंग्स. ऑटो फाइनेंस फिंसर एंड होल्डिंग्स करेक्ट. तो इनका टोटल उसने B2 4 है, B2E वहां पर भी है. जस्ट अ सेकंड लेट मी चेक मल्टीप्लीकेशन सही हुआ है क्या. हाँ मल्टीप्लीकेशन सही हुआ है. 8 करोड़ सिर्फ इन्वेस्टमेंट का वैल्यू था 1 जनवरी 2018 को. वो अपने को समझेगा आज के तारीख में वैल्यू कितना है. मैं इस फॉर्मूला को कॉपी पेस्ट करता हूँ. ओ वेट, कॉपी पेस्ट में गड़बड़ हो जाएगा. क्या गड़बड़ हो जाएगा? इसको मेरे को कॉन्स्टेंट रखना पड़ेगा ना. आई नीड टू कीप इट कॉन्स्टेंट. तो मैं कॉन्स्टेंट रखना भूल गया था. सो आई डू द कॉन्स्टेंट. सो कॉन्स्टेंट करने के बाद मैंने इसको कॉपी पेस्ट किया. मैं इसका नंबर ऑफ डिजिट्स कम कर लेता हूँ. जस्ट अ सेकंड, नंबर ऑफ डिजिट्स मैंने कम कर लिए. 8 करोड़ उसका मार्केट वैल्यू था उस टाइम पे. आज का वैल्यू नहीं, फॉर्मूला सही नहीं लगाया. फॉर्मूला इज नॉट अप्लाइड करेक्टली. 15 करोड़ आज का मार्केट वैल्यू दिखा रहा है. 15 करोड़ नहीं, अरे एक जीरो ज्यादा लगा क्या? B2 to E2 इन एनालिसिस शीट. B2 to E2 है क्या? हाँ, B2 to E2. जस्ट अ सेकेंड, लेट मी सी. B2 to E2 मैंने फॉर्मूला में रेंज में गलत लगाया क्या? हाँ, E3 हो गया. ओके. ये B2 to E2, मैं आई हैव अप्लाइड अ रॉन्ग थिंग. E3 लगाया मैंने. आई सिलेक्टेड रो नंबर 3. इट इज रो नंबर ऑफ शेयर की जगह मैंने प्राइस पर शेयर से मल्टीप्लाई. हाँ, तो मैं जहां पे चेंज करता हूँ, देखो मैजिक होगा चेंज करने के बाद. 2 2. दैट्स व्हाई यू शुड हैव कंट्रोल ऑन योर डेटा. यू शुड नो वेदर द आउटकम इज लॉजिकल और नॉट. 8,407 करोड़. ओ माय गॉड, कॉपी पेस्ट. आज की तारीख में 17,000 करोड़ के लगभग आना चाहिए. 17,340 हमने भी निकाला था एनालिसिस शीट में. देखो 17,340 के जगह पे यहाँ पे हमने राउंड ऑफ किया था शायद मेरे हिसाब से. 17,318 करोड़ दैट वाज राउंडेड ऑफ. यहाँ पे प्राइसेस राउंडेड ऑफ थी ना. ये प्राइस पर शेयर वाज स्लाइटली डिफरेंट. 3,784, 5,243, 9,640 प्राइस पर शेयर मैंने राउंड ऑफ लिया था. तो एग्जैक्ट आज की तारीख में जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है कितनी है? 17,340 करोड़. ठीक है, ये पहला कैलकुलेशन हो गया. सम प्रोडक्ट, सबको समझा गया बच्चों? सम प्रोडक्ट. आप देखो, ये महाराष्ट्र स्कूटर्स की जो इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू है. नाउ हियर आई एम डूइंग दिस. यू आर गोना गो मैड. मार्केट कैप ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स. मार्केट कैप ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स कैसे निकलेगा? प्राइस पर शेयर ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ शेयर्स ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स इन लैक्स, इन क्रोर्स. डायरेक्ट क्रोर्स में आएगा. तो ये मेरे पास यहाँ पे क्रोर्स में है. यहाँ पे किधर तो था ना, क्रोर्स के अंदर नंबर ऑफ शेयर्स इन क्रोर्स 1.14. उसको कांस्टेंट रख लिया मैंने. डॉलर लगा दिया, देखो डॉलर लगा दिया M12 को. एंटर. तो महाराष्ट्र स्कूटर्स का वैल्यू, ये मेरे को जीरो नहीं चाहिए रे, ये चिल्लर अमाउंट नहीं चाहिए हमको. 3,187 crores. उसको कॉपी पेस्ट किया मैंने. महाराष्ट्र स्कूटर्स का आज का मार्केट वैल्यू 4,000 करोड़ है. नाउ आई वांट टू फाइंड रेशियो ऑफ MAH स्कूटर्स मार्केट कैप टू वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. Value of investment, whatever investment that they have. See, Maharashtra scooters is undervalued. ये तो हमको समझा. क्यों undervalued है Maharashtra scooters? Market is valuing Maharashtra scooters on the basis of going concern value rather than liquidation value. Liquidation value क्या है? 8,407 करोड़. लेकिन उसका market cap 3,187 करोड़ था उस दिन. So that was
हाउ मच परसेंटेज आई अप्लाइड अ फॉर्मूला, कितना परसेंटेज है? 38%. 38% थर्ड महाराष्ट्र स्कूटर से जस्ट बीइंग वैल्यूड एट 38% ऑफ वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब डिस्काउंट लगाया उसको. महाराष्ट्र स्कूटर्स इज ट्रेडिंग एट अ डिस्काउंट ऑफ ऑलमोस्ट दिस माइनस दिस अपॉन दिस 62%, 100 माइनस दैट. तो महाराष्ट्र स्कूटर्स इज ट्रेडिंग एट अ 62% डिस्काउंट ऑफ 62% डिस्काउंट ऑफ इट्स मार्केट वैल्यू. अबे साला, कंट्रोल सी भी लगाया मैंने, ड्रैग डाउन किया. ये रेशो 2018 में इतना था, आज की तारीख में रेशो देखते क्या है. आज की तारीख में दिस इज व्हाट आई वांट यू पीपल टू अंडरस्टैंड, कैच अप वैल्यूएशन. आज महाराष्ट्र स्कूटर्स इज वैल्यूड एट 24%, इट इज वैल्यूड एट, डिस्काउंट इज 75%. लॉजिकली डिस्काउंट कम होना चाहिए. मैंने कब खरीदा था शेयर्स? अक्टूबर 2020 अक्टूबर के आसपास, 20 अक्टूबर के आसपास, 20 अक्टूबर को डिस्काउंट 70% था. अभी भी वो डिस्काउंट मार्केट में 75% बढ़ गया. आई एक्सपेक्ट दिस डिस्काउंट टू कम डाउन. क्यों? हिस्टोरिकली अगर आप देखोगे तो एवरेज डिस्काउंट कम है. अभी एवरेज डिस्काउंट क्या है अलग अलग ईयर्स में, वो मेरे को जानने का है. इसके लिए अभी मैं पिवोट टेबल डालेगा. क्या डालेगा? पिवोट टेबल. पिवोट टेबल पिछले संडे को सिखाया था मैंने. देखो बच्चों, अभी मैं ये डेटा को सिलेक्ट किया मैंने, दिस इज एप्लीकेशन, पूरा डेटा सिलेक्ट किया, इंसर्ट में गया, पिवोट टेबल में गया, इन ओके किया. मैं बोलता हूं डेट, डेट को रो में ले. एक सेकंड, ये जूम वाला बीच में साला आता है. डेट, डेट को मैंने यहां पे उठाया, इधर डाल दिया, डेट आ गया. मेरे को डिस्काउंट का परसेंटेज चाहिए या रेशो ऑफ वैल्यूएशन चाहिए? वैल्यू इधर, उसका सम लिया उसने, मेरे को सम नहीं चाहिए. मेरे को क्या चाहिए उसका? मेरे को उसका एवरेज चाहिए. मैं उसको सेटिंग में चेंज करता हूं. सम ऑफ रेशो ऑफ महाराष्ट्र स्कूटर्स वैल्यू, मैं थोड़ा फॉर्मूला का नाम जरा छोटा करता हूं उधर. एमएच टू इन्वेस्टमेंट्स, एमएच वैल्यू, एमएच मतलब महाराष्ट्र, एमएच वैल्यू टू इन्वेस्टमेंट वैल्यू, ये ऐसा रेशियो है. और डिस्काउंट का परसेंटेज यहां पे आकर रिफ्रेश करता हूं इसको, पिवोट टेबल को, नाम रिफ्रेश हो जाएगा. ठीक है, इधर रिफ्रेश हो गया. देखो एमएच वैल्यू टू इन्वेस्टमेंट वैल्यू, लेकिन उसका स्तंभ नहीं चाहिए, मेरे को एवरेज चाहिए. वैल्यू फील्ड सेटिंग में गया मैं, उसका एवरेज निकाला, ओके. तो उसका परसेंटेज में वैल्यू चाहिए मेरे को, फॉर्मेट, उसका परसेंटेज टू डिजिट्स आ गया. और मेरे को डिस्काउंट का परसेंटेज का एवरेज चाहिए. डिस्काउंट आ गया, उसने साले ने एक्सेल को अकल नहीं है, वो अपना कुछ भी लेता है. एवरेज देखो 2018 में, प्रायर टू कोरोना वायरस, महाराष्ट्र स्कूटर्स वॉज वैल्यूड एट 33% ऑफ वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. अरे कमीनो, समझ रहा है क्या गर्ग? हाँ सर. आज वो परसेंटेज 25 पे आ गया. लॉजिकली इट शुड कैच अप टू 33%. या कोरोना के पहले 2019 देखो, 2019 वॉज प्रायर टू कोरोना 37%. क्या मतलब है इसका? महाराष्ट्र स्कूटर्स वॉज वैल्यूड एट 37% ऑफ वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट आज की तारीख में? वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट एज ऑन टूडे कितना है? एज ऑन टूडे इज, हम यहां पर अपने पास पूरा डिटेल वैल्यू है ना, महाराष्ट्र स्कूटर्स के इन्वेस्टमेंट का वैल्यू 17,340 crores. वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट एज ऑन टूडे इज 17,340 crores. अगर मैं लगाता हूं, दिस इज वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट, एवरेज रेशो में पास का लगा दो, एवरेज एम एच वैल्यू टू इन्वेस्टमेंट वैल्यू. मार्केट जो पास्ट में वैल्यू करता था इसको, इट वॉज 37% एवरेज. सो लॉजिकल देयरफॉर वैल्यू, थियोरेटिकल वैल्यू, वैल्यू ऑफ एम एच और मार्केट कैप ऑफ एम एच, लॉजिकल मार्केट कैप ऑफ एम एच, लॉजिकल एम कैप ऑफ एम एच, एम एच इज महाराष्ट्र स्कूटर सर, हाँ सर, इज 6,415 crore. एक्चुअल वैल्यू ऑफ एम एच एज ऑन टूडे वो 4,205 crore. सो वॉट इज द पोटेंशियल अपसाइड इन माई ओपिनियन? आई एम नॉट आस्किंग यू टू इन्वेस्ट 50%.
potential upside in short term, even though it is not long term, potential upside due to catch up. I did not say due to liquidation. Liquidation का catch up upside तो बहुत ज्यादा आएगा. 6415 उसका वैल्यू होना चाहिए डिवाइडेड माइनस 4200 आज का वैल्यू है एज अ परसेंटेज ऑफ 4200 फकिंग 52%. कुछ समझा क्या? हाँ सर. अरे पब्लिक दिमाग हिलना चाहिए, तुम्हारा हिलना चाहिए. कैचअप वैल्यूएशन, पिवोट टेबल, डेटा सम प्रोडक्ट, एक्स लुकअप, कितने सारे फंक्शन सीखे तुमने जो चीज तुम्हारे रियल लाइफ में यूज होती है. और तुमने अगर अब तक देखा 50 बच्चे छोड़ के चले गए, उनका पेशेंस ही नहीं रहा. मैजिक इज हियर, दिस वाज द मैजिक. पोटेंशियल अपसाइड ड्यू टू कैच अप टू द कैच अप विथ इन्वेस्टमेंट्स पास्ट वैल्यूएशन रेशियो. अरे इट्स ओके, सॉरी काय को बोलते हैं तुम लोग लाइक बहुत सॉरी बोलते रहे. अरे गलती किससे भी हो सकती है, मेरे से भी गलती हो सकती है. हुआ कि नहीं गलती, वी मेक मिस्टेक्स. It's okay, you are human being, yaar. So, it's absolutely okay. You should have gone mad. Potential upside due to liquidation value. Due to liquidation. Potential value. Upside to catch with liquidation value. मैंने कहाँ पर pivot table लगाया? ये होता है. सी प्रॉब्लम है कि लोगों को ना पेशेंस नहीं. 10-15 में यूट्यूब ने कल्चर बिगाड़ दिया है. बच्चों का जो एवरेज एबिलिटी टू लिसन टू सम कंटेंट इज अबाउट 10-15 मिनट्स. इसलिए यूट्यूब पे वीडियो ऐसा 5-10 मिनट बेसिक्स ऑफ स्टॉक मार्केट ये वो करते हैं. अरे नहीं चल सकता, तुम बेसिक चीज को कोई कंसेप्ट 5-10 मिनट में स्टॉक मार्केट नहीं सीखते हो यार तुम लोग. तो लिक्विडेशन वैल्यू के हिसाब से अगर गया तो ये शेयर की ये कंपनी की मार्केट वैल्यू जानी चाहिए 17,340 माइनस 6,400. एक्चुअल वैल्यू 4,200 है डिवाइडेड बाय 4,200 तो दिस शुड बी ऑलमोस्ट 300% रिटर्न करंट मार्केट वैल्यू से. 300% ऊपर जाना चाहिए शेयर लिक्विडेशन के हिसाब से, लेकिन वो तो बहुत दूर है क्योंकि फॉर दैट मैनेजमेंट शुड एग्री टू लिक्विडेट. बट अगर लिक्विडेशन नहीं हुआ, पास्ट का कैचअप भी हुआ, ये जो है ये मेरा समरी था. अगर तुम जस्ट अ सेकेंड, इवन इफ इट कैचेस अप विद इट्स पास्ट ट्रेंड, इफ यू सी 2018 का तुम देखोगे क्वार्टर बाय क्वार्टर है, मंथ बाय मंथ भी अपने पास पूरा कच्चा चिट्टा आएगा पिवोट टेबल में. तुम अगर देखोगे इसमें तुम हाई वैल्यू भी ढूंढ सकते हो, हाईएस्ट वैल्यू लोएस्ट वैल्यू क्या था. यू कैन फाइंड हाई ड्यूरिंग क्वार्टर वन, लो ड्यूरिंग क्वार्टर वन. यू कैन डू यूज इट यूज पिवोट टेबल. तो हाईएस्ट क्या था, लोएस्ट क्या था, यार तुम देखते हो यार, तुम जस्ट ऑब्जर्व भी कर सकते हो. 2020 में क्या हुआ, ये जो रेशियो है ना वो रेशियो नीचे आया बिकॉज ऑफ द कोरोना पैंडेमिक. और पैंडेमिक के बाद अभी तक लोगों को दिस इज अ वैल्यू इन्वेस्टिंग. ये जो कंपनी है ना, दिस इज नॉट अ मोमेंटम इन्वेस्टिंग. देयर आर टू स्टाइल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, मोमेंटम एंड वैल्यू इन्वेस्टिंग. दिस महाराष्ट्र स्कूटर्स इज अ वैल्यू इन्वेस्टिंग स्टॉक्स. रिमेंबर वैल्यू इन्वेस्टिंग स्टॉक्स आर वेरी स्लो इन कैचिंग अप द ट्रेंड्स. दे कैच अप स्लोली. आईटीसी जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, ITC is also a value investing stock. It will catch up to its fair value. ITC is also undervalued. मैंने आपको foundation में बताया था, मैंने बहुत तरह things नहीं बोले थे उसके. But I am super bullish on ITC from 10 year perspective. Remember one line. Remember, weather cannot be predicted. Seasons can be predicted. कितने लोगों को समझाया मालूम नहीं है. शॉर्ट टर्म के ट्रेंड्स पहचान सकते हैं, लॉन्ग टर्म का नहीं. कल क्या होगा, कल बारिश आएगी क्या, या कल धूप होगी क्या, कल कितना टेम्परेचर होगा, ये प्रेडिक्ट करना मुश्किल है. लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ बोलता हूँ, आज से 3 महीने के बाद देर विल बी हॉट क्लाइमेट इन पुणे. आई कांट टेल यू टुमारो विल इट बी हॉट और टुमारो विल इट बी लाइक अ विंटर. आई कांट प्रेडिक्ट बिकॉज राइट नाउ वेदर कांट बी प्रेडिक्टेड. बट आई कैन टेल यू गारंटीडली आफ्टर 2-3 months इट विल बी हॉट समर. You can predict seasons, you can't predict. You can't predict weather. So short-term trend, when I invested the money, I'm not looking at next 1 or 2 days or 1 week or 2 weeks. I'm looking at a long-term trend.
लॉन्ग टर्म ट्रेंड अगर ये पास्ट में ये हुआ था 2018, यू कैन पुल आउट द डेटा फ्रॉम बिफोर 2018 आल्सो, आई जस्ट पुल्ड आउट 2018, यू कैन पुल आउट द डेटा, अगर आपके थोड़ा पास्ट का डेटा पुल आउट किया ना तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्टमेंट लगता है, क्योंकि ये बजाज ऑटो बजाज फाइनेंस में स्प्लिट हुआ था, राइट नाउ देयर इज नो स्प्लिट, ये डेटा में कहीं पे स्प्लिट नहीं है, तो यू नीड टू एडजस्ट द प्राइसेस फॉर स्प्लिट एंड बोनस, तो मैंने पर्पसली 2018 से लिया, बोनस और स्प्लिट का जो एडजस्टमेंट है मैंने आपको इन्फोसिस के असाइनमेंट में सिखाया था, आई विल गिव यू आंसर ऑफ इन्फोसिस असाइनमेंट ऑल्सो, आई हैव नॉट गिवन यू आंसर ऑफ इन्फोसिस असाइनमेंट, दिमाग को झटका लगा कि नहीं? हाँ सर, किक लगनी चाहिए किक, नाउ आई विल टेक योर डाउट्स, प्रतीक सोमन तेरा डाउट लेगा मैं, अब जो डाउट है तुमको पूछ सकते हो, कितने लोगों को समझ में आया मालूम नहीं मुझे, बट इट्स माय ऑनेस्ट एंड सिंसियर एफर्ट टू टीच, ये मेरे को अगर किसी ने मेरे तुम्हारे एज में जब मैं था तब मेरे को सिखाया होता ना तो आज मैं किधर का किधर गया होता, लेट मी टेक अप द डाउट्स, प्रतीक सोमन ने एक ही ने, प्रतीक सोमन तेरा डाउट वापस टाइप करना, तू दो चार बार ऑलरेडी टाइप किया था तू, और एक बार टाइप करना या कंट्रोल सीवी कर प्रतीक सोमन इंस्टेड ऑफ मी सर्चिंग इट, if you have got any doubt please type it in the chat box or raise a hand I can unmute you, yeah unmute karte hai pratik soman haath upar karna tere ko unmute karta main, yeah hai ke nahi malum nahi gaya bhi hoga, hai sir dikh raha hai dikh raha hai, hey pratik unmute karna, hello sir kaisa hai tu, yeah I'm great sir, sorry sir extremely sorry, are sorry kyu bolta hai, it's okay yaar, yes chal, yes sir, what I wanted to ask was that you said that during the so if the company decides to liquidate, how do we know that Maharashtra Scooters will decide to distribute the gain to the shareholders and can't the promoters keep the money with themselves by way of related party transactions? अरे तेरे को क्या ये खाऊ लगा? अरे no, sir. The amount of the money that you will get on liquidation has to be distributed in the ratio of number of shares. You can't distribute, you can't, promoters can't keep it with themselves. If the company goes for winding up, the money has to be distributed mandatorily as per the law. और तुमने चार पांच साल बिजनेस किया और बिजनेस बंद कर दिया, उस टाइम पे जो भी पैसा आएगा will you not distribute it in the same ratio? Yes sir, I get that sir, but what I was trying to say is that the money will be kept in the, with the, will be with the company, right? And what... so even if with the company it will be in the form of cash, so the intrinsic value of the company will go up na? Yes sir. See, that... the value of share is based on the value of assets of the company. If the assets are worth 15,000 crore, the shares ka value should also be worth 15,000 crore. But the company is not, company ke paas jo abhi asset hai, wo investment ke form mein hai, wo cash ke form mein nahi hai, aaj ki tarikh mein. Haan sir, so mera doubt wahi tha ki jab wo cash ke form mein aayega, can't they distribute it by way of related party transactions among the share promoters themselves with their different difference? Kya karenge wo? How can you give it to promoter? Cash, you can't give it to promoter, beta. There is a related party disclosures required. You can't pay the salary to promoter of 17,000 crore. How will you give it to promoter? Okay, sir, I got it. Kya dega promoter ko? Ye beta, ye corporate governance hai. You cannot keep the money with the promoter. Cash matlab tere ko kya lagta? Black money gayi. That's not what I got it, sir. I got it, sir. And this is listed company. It is not a black money. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Sir, I know that you said that the recordings will not be uploaded, but sir, I was not able to join because of internet. No, I will not be uploading. YouTube वगैरह मेरे को upload नहीं करने. ये sessions I am not going to upload. I have taken lot of sessions so far. I personally hate social media because लोगों को ना knowledge की worth नहीं है. That is what I understood. Sir, on technical analysis also, Maharashtra Scooters is looking bullish and soon to break out. Oh my God, I don't know. Frankly, I do not know ABCD of technical analysis. I have not done technical analysis in my life, nor I will understand it ever. I have not invested from next few days. Agar few days mein wo spike up ho gaya, 10-20% mere ko mil gaya, I may book, I may not book. I don't know. I bloody don't know technical analysis. I'm not looking at it also.
See, I bought it in October. I still have it. There are some stocks which I have it. There are some stocks. I have bought a Dixon at 5,000 rupees. It is at 20,000 rupees today. I have sold some of the Dixon. Some of the Dixon I still have today. Because I still believe that there is a worth in the company. So there are certain, my majority of my investments are good long term. Technical analysis is for a short term. I trade in derivatives on the basis of technical, not on the basis of technical analysis, understanding in index level. I don't look at it. I'm not saying technical analysis bullshit. Absolutely not. Technical analysis is a good one. A lot of people make a good amount of money, but it is just not my cup of tea. That is what I think. Sir, what is money in Excel? Money in Excel is not available in India. It is available in the United States. This money in Excel dikh raha hai usko. Ye paisa nahi hai. This is about linking your bank accounts to Excel. So you can get a bank transaction. But this is not available in India so far. This is available in the United States only right now. Jo money in Excel ya launch stock connector ke jo features hai, they work more in the Excel. Sir, why don't you do technical analysis for any reason? It's not a reason here. I don't have a time. And see, there is something that I like. Like you will say, sir, why do you? It's not. How can I give? Is it? It's a two different schools of thought. There are schools of thought. There are some people who like value investing or fundamental investing. There are some people who like technical. Some people who like both. I like more of a value investing or fundamental investing because, in my opinion, playing intraday jo khelna hai wo to maine aapko bola na derivatives. I play derivatives. Maine aapko dikhaya abhi. So derivatives se jo aata hai wo chal raha hai. Wo short term ka trading hai. Mereko I am happy with that. But there are certain stocks that I should have for my own retirement. Sir, how many hours you work in a day? I wake up at about 5:30. I start reading somewhere in the morning at 5:30. I go to the bed at 11:30. So that those many hours I'm working in between. मेरे दिमाग में कुछ ना कुछ तो चलते रहता है. So I hope everyone is clear. Sir, can you explain that liquidation value? अरे liquidation value मतलब if company goes for winding up, company Mohit's company goes for winding up, all the assets will be sold. So those assets will be worth 17,000 crore rupees. I'm बाकी के assets छोड़ देना investment जो है. तुम्हारे जो कोर इन्वेस्टमेंट है वो 17,000 crore के होंगे. अगर 17,000 crore की इन्वेस्टमेंट्स है तुम्हारे पास, वो 17,000 crore तुमने शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट किया. 1 crore शेयर होल्डर से, 1 crore शेयर से 1.14 crore. ओ शिट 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 शिट, ये कुछ तो फेसबुक पे चला गया लेक्चर. अबे साला नहीं, ये जूम कुछ भी करता है. आई डोंट वॉन्ट दिस लेक्चर टू गो एनीवेयर. So, sir, can any company have 0% promoter shareholding? Yes, there can be 0% promoter shareholding. There are many companies which are professionally managed. So there may not be promoter. Sir, can you repeat the formulas once? Answer is no. Teen bar maine already repeat kiye the formulas. Sir, why do ITC is quite famous, but it is not rising? Remember, you can, मैंने आपको हजार बार बोला है. I have told you so many times. Markets can remain irrational for a time more than you remain solvent. Market में बहुत बार irrationality रहती है, लेकिन ये irrationality कभी ना कभी खत्म होती है. मैंने देखा है ये. अभी महाराष्ट्र स्कूटर्स इज एग्जाम्पल ऑफ irrationality. ITC is another example of irrationality. They will catch up. The day they catch up, they will catch up so fast. You remember my words. I don't know that day. I can't predict. That is weather. But I know for sure Maharashtra Scooters and this ITC will catch up to their valuation at some point of time. When that point of time can't be predicted by me. I cannot predict that point of time. That is not possible for anyone to predict. That is timing. It's not possible. Sir, 80 students don't know what they have missed. अरे 80 नहीं बेटा, ग्रुप में 890 बच्चे हैं, अभी देख रहे 285. चलो अभी कुछ लोग छोड़ के गए. When I explained this particular sheet, this was the ultimate outcome. Which one? ये जो sheet था, ये I hope you are able to see this pivot. Yes, this sir, pivot yes, was your main sheet. People don't know what they have missed.
मार्केट में मैंने व्हाट आई ऑब्जर्व दैट इज व्हाट आई टोल्ड यू अदर डे आई डोंट नो हाउ मच टाइम आई विल बी इन टीचिंग प्रोफेशन आई थिंक इट विल बी वेरी टफ टू रिमेन इन टीचिंग प्रोफेशन फॉर वेरी लॉन्ग बिकॉज डे बाय डे क्वालिटी अरे यही चीज जब 2011-12 में अगर ऐसे लेक्चर्स चलो ऑब्वियसली उस टाइम पे इतना एक्सेल जूम या टेक्नोलॉजी नहीं था आई बट जो क्वालिटी के साथ जो पेशेंस के साथ बच्चे सुनने के ना लेक्चर्स और वो आज उसमें जमीन आसमान का फर्क है That is number one. Number two, on the contrary, I find what I was teaching in 2011-12 and what I'm teaching today, there is a huge difference in my teaching quality itself because I have been aided with the technology. Us zamane mein blackboard hua karta tha, chalk tha, chalk. So mere ko chalk ka allergy hone ka us time pe. Matlab wo chalk se dust particles jaake. So chalk tha, chalk ke board pe ye sab cheeze main itna sara excel formulas wagera kuch sikha nahi pata tha bachcho ko. कभी कभार एक बार प्रोजेक्टर्स भी क्लासरूम में नहीं हो जाता करते थे यार आई रिमेंबर इन द जेडपीए चौगुले काका यूज्ड टू बी देयर ही यूज्ड टू ब्रिंग अ प्रोजेक्टर लाइक दिस इन अ बैग और वो प्रोजेक्टर हम लगाते थे और थोड़ा बहुत सिखाते थे पूरे साल में आजकल तो बच्चों को हर लेक्चर में इतना सारा नॉलेज मिल रहा है हर लेक्चर पे हम इंटरनेट पे जा सकते हैं उस जमाने में इंटरनेट भी नहीं था मेरे पास भी स्मार्टफोन नहीं था यार आई वॉट द आईफोन समवेयर इन 2015 और 16 दैट टाइम आई गॉट द स्मार्टफोन व्हाट्सएप आई गॉट इन 2015-16 सो It's May 2016 batch, I remember. पहला मैंने WhatsApp सीखा था उस टाइम पे. So, यार लोगों को वैल्यू नहीं है यार तुम देखो ना मतलब इतने सारे बच्चे हैं लेक्चर को आए नहीं हूँ बहुत सारे बच्चे टेस्ट भी नहीं देंगे they don't understand the import. Sir, they might think that they won't understand. It is not. तुमको लगता है ये अंडरस्टैंड नहीं होता अरे मैं तुमको मेरा सिचुएशन बोला मेरे को ये अकल नहीं थी मेरे को ये किसी ने सिखाया नहीं है कोई नहीं सिखाने वाला था इफ यू ट्राई योर लेवल ब्रेन इज इलास्टिक ललित ट्राई टू स्ट्रेच दैट ब्रेन यू विल स्टार्ट रियलाइजिंग द ब्यूटी ऑफ नॉलेज तुमको क्या है ना तुमको 100 चीज सीखी तो तुमको 100 का 100 चीज समझना चाहिए ऐसा लगता है जिंदगी में ऐसा कभी नहीं होता है तुमको ब्रह्मदेव भी आके सिखाया है ना 100 की 100 चीज तुमको नहीं समझेगा You will not find it. You will not like you. No one. Even if I, तुमको क्या लगता है? मैं हर चीज़ पढ़ता हूँ. मेरे को हर चीज़ समझता है? बिल्कुल नहीं. Possible ही नहीं है यार. कोई भी human being ज़िंदगी में अगर बोलता है, let's say आज का ET यहाँ पर पढ़ा हुआ है. मैं आज ET पढ़ लिया. तो मेरे को क्या लगता है? इसमें से हर एक word मेरे को समझता है. अरे कोई भी आदमी नहीं है जिसको हर एक चीज़ समझता है. और अगर कोई बोलता है तुमको कि मेरे को दुनिया में से हर चीज़ समझती है, तो भाई वो आदमी तुमको पागल बना रहा है. वैसा पॉसिबल नहीं तो तुमको ये चीज समझ बट देर आर सर्टन थिंग्स इन विच आई टेक अ इंटरेस्ट एंड इफ आई टेक अ इंटरेस्ट मैं 2-3 बार पढ़ लेता है मेरे को समझ में आता है कुछ चीज बहुत सारी चीज समझ में आता है उसको तो पेशेंस बोलते हैं जिंदगी में तुम लोग शादी करेगा फ्यूचर में तुम्हारा बीवी के साथ या हस्बैंड के साथ झगड़ा नहीं होगा 100% होगा तुम्हारे माँ बाप का झगड़ा नहीं हुआ कभी जिंदगी में हो गया होगा 100% बट देर इज अ पेशेंस देर आर डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन देर इज अ पेशेंस इन द लाइफ यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस Education is that particular process which teaches you this. उतने depth में और ये see I could have explained मैंने ये तुमको सब मस्त पे की PowerPoint बनाया होता मस्त पे की YouTube का ऐसा कुछ तो वीडियो किया होता मैंने 10 मिनट के अंदर भी ये चीज मैं एक्सप्लेन कर सकता था तुमको लेकिन वो 10 मिनट में कभी फीलिंग आएगा नहीं जो 2 घंटे में फीलिंग आए 2 घंटे से मैं बकबक कर रहा है 2 घंटे 4 मिनट हो गए जूम मेरे को बता रहा है तो 10 मिनट में कभी भी ये फीलिंग नहीं आ सकता है कभी भी नहीं आ सकता है दैट इज सुपरफिशियल नॉलेज वर्ल्ड हैज स्टार्टेड लाइकिंग शॉर्ट थिंग ट्विटर का जमाना आ गया 140 चीजों में तुम आपको एक्सप्रेस क्या 140 160 जो भी कैरेक्टर्स हो गया कुछ तो थे उसमें तुम एक्सप्रेस करो जिंदगी को तुम ऐसा छोटे छोटे चीजों में एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो देयर आर समथिंग व्हिच कैन बी एक्सप्रेस शॉर्ट एंड स्वीट बट लाइफ इज बोरिंग It is long. It takes a time to understand lot of things. But ये boring life को तुम अगर थोड़ा interest लोगे ना, it can become extremely interesting. You need to give a time to learn the concepts, and you have huge amount of time. But the problem है कि बच्चों का willingness नहीं है पढ़ने का. मैं तुमको अभी देखो ना तुम इधर एकतों के अंदर इतने सारे बच्चे हैं जिनको मालूम है कि भाई knowledge मिल सकता है, लेकिन उनको bloody interest ही नहीं है. आए ही नहीं lecture को. अभी क्या समझेगा उनको lecture? उनको क्या अब ये मैंने कितनी सारी चीजें सिखाई लिक्विडेशन वैल्यू सिखाया मैंने आपको सब्सिडरी कंपनी कैन ओन द शेयर्स ऑफ होल्डिंग कंपनी उसका एग्जांपल आया महाराष्ट्र स्कूटर्स के पास WMDC के शेयर्स है ये लॉ में आने वाला है सेक्शन नंबर 19 ऑफ द कंपनी लॉ लिक्विडेशन के टाइम पे पैसा कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है टैक्सेशन कैसे होता है इंडेक्सेशन का क्लासिक एग्जाम्पल समझेगा कितनी सारी चीजें है यार जो समझ में आएगी तुमको धीरे धीरे
इन्वेस्टमेंट का मैंने अकाउंटिंग का डिफरेंस सीखा. तुमने जो इन्वेस्टमेंट अकाउंट सीखा, यू शो बैलेंस एट कॉस्ट, बट अंडर इंड एस वी आर शोन द बैलेंस एट फेयर मार्केट वैल्यू, एफ वी थ्रू ओसीआई. कुछ तो समझ में आया? देयर आर सो मेनी थिंग्स यू कैन लर्न. इट्स ओके. चलो, आई हैव टू डू द डिनर. अर्शना इज वेटिंग. बाय बाय. थैंक यू. आई होप यू लाइक्ड इट. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू.